الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على سيد الرسل والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه أولي الصدق والصفا والوفا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وقلبهم باسط ذراعيه بالوصيد صدق الله مولانا العظيم الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما ذوق شوقنا الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا محمد رسول الله قبل حافظ صاحب دروازے حمد و ثنا درود خاتم الانبیاء له تحیۃ و ثناۃ بعد قادر مطلق جل جلاله عم نواله عز و برهانه دی پاک بارگاہ دے اندر دعا و فریاد و التجا ہے حق تعالی جل مجده الکریم سونا بندہ ناچیز دے دل دماغ زبان و نگاہ ذہن ہر طرح دی غلطی خطا تو محفوظ و معمون فرماوے صدقہ مدینے دے تائیدار صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم آپ دی نبوت دا اور
شہباز لا مکانی قندیل نورانی محبوب سبحانی حضور سیدی و سندی وسیلتنا الی اللہ و ذخیرتنا فی الدنیا والآخرہ غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ آپ دی ولایت دا صدقہ مالک تعالی فقیر نو کلمہ حق بولنے دی توفیق نصیب فرماوے بڑی گیارہویں شریف دے سلسلے دے اندر بسلسلہ یاد حضور غوث الورا رضی اللہ تعالی عنہ یہ محفل شریف انعقاد پذیر ہے جنہاں دوست اس محفل شریف دا اہتمام کیتا ہے مالک تعالی انہاں دی اس محنت نو کوشش نو کاوش نو قبولیت دا شرف نصیب فرماوے اس طرح کرو قبلہ بندے نے سردی بہت زیادہ لگ رہی ہے غالباً باہر کورا پہ رہے جس وقت میں اندر آیا اس وقت تو کورا نہیں سے پہ رہے غالباً ہم کورا پہ رہے تو اس طرح کوئی ایکو بند کر دو بالکل ایکو بند کر دو ٹھیک ہے کوئی مسئلہ نہیں اپا تھوڑا بہت تنگ ہو لینے مگر ساتھی نے سردی کی دے لگ نہ جائے بالکل آواز صاف بالکل صاف بس دوستو کائنات دے اندر اولیاء دا ایک تسلسل ہے قیامت تک چلتا رہے گا جس وقت اس سلسلہ ولایت ختم ہو گیا قیامت برپا ہو جائے گا ایک خاص بات ہے کہ جتنے بھی ولی ہیں جتنے بھی ولی ہر ایک ولی دا عرس شریف ختم شریف سال دے اندر ایک مرتبہ دلایا جائے ایک مرتبہ واحد ساڑے وڈے پیر دی شان ہے کہ آپ سرکار دا ختم شریف ہر مہینے دوایا جاتا ہے ہر میں اپنے موضوع دی جڑی ترتیب رکھی ہو میں جناباں دے سامنے پیش کر دینا کہ ابتدا دے اندر میں ولیاں دے نال جڑی نسبت ہے نا تعلق ہے انہاں دی صحبت ہے انہاں دی بارگاہ دی حاضری ہے اس دا نفع اور فائدہ کیا ہوندا ہے ایک قرآن مجید دی روشنی نال سمجھاوا انشاءاللہ اور اس تو بعد پھر میں وڈے بابے وڈے پیر دیا انشاءاللہ جی حضور غوث پاک دیاں گلاں سناواں گا دوستو اے ابتدائی گل ذہن وچ رکھو ایک لکھ چوبیس ہزار پیغمبر نے کم و بیش ہر نبی میں ایک مثال دین لگیا سورج ہوندا ہے نا سورج ان دے وچوں کرنا نکل دیا نے کرنا ان دے وچوں کرنا نکل دیا میرے نبی دی نبوت اس طرح جی میں سورج ہے ہر نبی دی نبوت میرے نبی دے نبوت دے سورج دیا کرنا نے ہاں ایک گل پکی ایک گل ذہن وچ رکھو نبوت دا اعلان کرے مگر
फैज़ नबूवत मुहम्मद दी दा ना होवे ओ मिर्ज़ा कादियानी ते हो सकदा अल्लाह दे नबी नहीं हो सकदा। पक्की बात है, एक गल अजीन चक। दूसरी बात, कायनात दे अंदर, कायनात ऐसे सतह अर्द ते कायनात दे अंदर कोई फकीह मुज्तहिद दीन दी समझ रखन वाला आलिम उन्नी देर तक नहीं बन सकता जिन्नी देर तक उस ते इलम दे अंदर फैज इमाम आजम अबू हनीफा दा ना पहुंचा होवे। एक गल बिल्कुल पक्की ठीक है हुजूर, इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह जिन्हां दी असां तकलीद करने आ, और एक गल भी बिल्कुल मुसलम और मन्नी दनी है, इनकार नहीं कि कायनात दे अंदर विलायत दी दुनिया दे अंदर कोई एक वली इंज दा नहीं वखा सकदे जिस दी विलायत दे अंदर फैज मेरे गौस पाक सरकार दा ना पहुंचा हो। गल बिल्कुल, ये गल बिल्कुल पक्की ठीक के वली उस वक्त जिनी देर तक नबूवत गौस पाक न ला। इतने मैं इब्तदा दे अंदर एक छोटी जी गल हुजूर गौस पाक के हवाले नाल सुना के फिर उस बाद मैं जिस तरह तरतीब दसी उस तरह चलांगा। हुजूर ख्वाजा सुलेमान तौसी अलैहि रहमा आप सरकार दे मुरीद चंद एक आ रहे हैं आस पास के पिंड रहने वाले जुमा शरीफ पढ़ने तौसा शरीफ आपस उन्होंने गुफ्तगू छिड़ गई, गलबात छिड़ गई। यार हुजूर गौस पाक ने फरमाया कि मेरा कदम हर एक वली की गर्दन ते है। गल बिल्कुल ठीक है, गल बिल्कुल ठीक है, मगर ना जरा साड़ा पीर है ना ख्वाजा सुलेमान तो इतनी वड्डी शान रखने वाला बंदा है, नहीं नहीं आप दी गर्दन ते हुजूर गौस पाक का कदम नहीं हो सकता। शान ही बड़ी डाडी है, आप दे कदम आप दी गर्दन ते भी हुजूर गौस पाक का कदम नहीं हो सकता। आपस में बहस मुबासा हो रहा है, दरबार शरीफ ते पहुंचे, सलाम पेश किया, सामने बैठ गए। दिल की जो बात जान ले वो रोशन जमीर है। आप सरकार ने फरमाया यार बड़ा अफसोस है, मेरे मुरीद हो के मैनू रब दा वली नहीं समझ, मेरे मुरीद हो के मुरीद चुकने हो किवें हो सकता है, ये किवें हो सकता है, असा तो तुहानू जमाने दा वली समझने। आपने फरमाया अगर जमाने दा वली समझते हो फिर मेरी गर्दन ते हुजूर गौस पाक दा कदम क्यों नहीं समझते। आपने फरमाया कि अगर वली समझ दियो तो फिर मेरी गर्दन ते मेरी गर्दन ते मेरी गर्दन ते हुजूर गौस पाक दा कदम क्यों नहीं समझते। फरमाया असा विलायत दी दुनिया नु बड़ा जांचिया ते परखिया है, जिंदा दिल जिसका दिल जिसकी मोहब्बत जिसका कलबी लगाओ गौस पाक तो हट जाए रब उसकी विलायत उसकी मार्फत इरफान सलब कर लेंदा है, खो लेंदा है। वली ओनी देर तक वली रह सकता है जिनी देर तक उसके दिल के अंदर मोहब्बत हुजूर हौसल वरा रदी अल्लाह तआला। जो ही दिल के अंदर मैल आवे रब खो लेंदा है, विलायत खो लेंदा है। क्यों? विलायत का शहनशाह, विलायत का ताजदार, विलायत का चश्मा तो हुजूर हौसल वरा ने कसम खुदा दी करके आना हुजूर गौस पाक तो बाद जड़ा वली भी आएगा तनु गौस पाक दे दर ते झुकता नजर आएगा, आपके दरबार के अंदर नजराने पेश करता नजर आएगा। सुनो कौन नहीं जानता पीर बाहू नू, कौन नहीं जानता पीर बाहू नू, जेड़ा जेड़ा इधर वेख वट्टा होवे ना वट्टा अपनी वटवानी साफ अपना पेशाब वाली जगह साफ करे जिस वट्टे नाल पेशाब दे सर्रात लग जान पीर बाहू वो पीर है अगर वो वट्टा
किले विच सट्टे ओ किला सोने दा हो जांदा है जदों पीर बाहू नूं पुछने आ दस तेरा की ख्याल है गौस पाक मीरा दे बारे ओ भी बोल उठदा है सुनावा जरा ज़ौक नाल बोलो सुभान अल्लाह पीर बाहू अर्ज करदा है सील सुन फरियाद ओ पीरा दया पीरा ओ बगदाद वाले सुन फरियाद ओ पीरा दया पीरा मेरी अर्ज सुनी कन हर के मेरा बेड़ा यड़ी आई ओ विच कपरांदे जिथे मछना बंदे डरदे खबर लियो झट करके पीर जिना दे मेरा पीर गौसुल मरा ओ पीर है जिन्हें जिनू पीर बाहू भी पीर मनिया है पीर जिना दे ओ सोना मीरा बाहू ओ तां पन्ने लगले तार के जो है जरा फनल बोलो सुभान अल्लाह देखो जो साडे बेड़े अड़ जाए सब पीर बहू नु पुकारने हैं तो पीर बहू आंदा जो मेरा बेड़ा अड़ जाए मैं गौस पाक नु पुकारना अपनी जिंदगी अल्लाह दे दीन वास्ते वक्फ कर छड़िया निस्बत और ताल्लुक दा नफा और फायदा क्या हुंदा मैं कुरान मजीद दी रोशनी दे अंदर समझा तवज्जो है जरा ज़ौक नाल बोलो सुभान अल्लाह ताला कुरान मजीद दे अंदर कोई तकरीबन सत नौजवानों का जिक्र कर रहा है तकरीबन कुछ सत नौजवान जिन्होंने असहाबे कहफ आखिया जाता है अपना वतन अपना इलाका छोड़ के मौला दे प्यार जिस वक्त उन्होंने महसूस होया कि बादशाह सानू कदम मजबूत नहीं रहन देगा देगा बदल देगा साडी जवानी साडी जवानी की पाक दामनी साडे हया और ईमान खतरा है उन्हें इलाका छोड़ लिया इलाका छोड़ के खारिज जाके डेरा लाया पूरी तवज्जो नाल समाज गार जा के डेरा लाया जिन्ना अपनी जवानी नूं पूरे
گرفت وچ رکھے میری گل ذہن وچ رکھو پہلوان او نہیں ہوندا جڑا 10 10 بندیاں نو جپھے وچ لے لے پہلوان او ہوندا ہے جڑا اس دل نو جپھے وچ تے قابو وچ رکھدا ہے اینو ہر تھاں تے رولن نہیں دیندا دربار مصطفیٰ تے جھکا کے رکھدا ہے ہن سنو توجہ نال غور نال میں اپنی گفتگو جڑا ترتیب رکھی سی نا اسی دے مطابق گفتگو شروع کر دتی توجہ ہے ذرا ذوق نال بولو سبحان اللہ جدو غار جا کے ڈیرا لایا او غار کیویں دی سی اون دا دو موئی غار ہے وخم فی فجوہ منہ کھلے میدان وچ غار کھلے میدان غار ہے دو موئی غار پوری توجہ ہوئے میں فضول لفظ نہیں بول رہا تو خاص گل سمجھانا چاہتا دو موئی غار دو موئی غار تے منہ مشرق اے شمال جنوب والے پاسے نہیں مشرق تے مغرب والے پاسے مشرق والے پاسے دوسرا مغرب والے پاسے ہن تانوں پتہ ہے جدوں سورج نے چڑھنا ہے پھر بھی اندر دھوپ پینی جدوں ڈبنا ہے پھر بھی دھوپ پینی ہے تے رب دے پیارے اللہ دی خاطر سب کچھ چھوڑ کے معاشرے دی پرواہ کرن تو بغیر اس غار چا لیٹن ان اللہ دا انہاں نال پیار اے قرآن مجید وچ بیان کرنا پھر انہاں دی نسبت انہاں دے تعلق والا ایک کتا سی دسنا کہ رب نے انہاں نو تے رنگیا ہی رنگیا سی ولیاں دے صدقے کتے نو کنا رنگ چھوڑیا سی قرآن مجید دی زبان نال بیان کراں ذرا ذوق نال بولو توجہ ہے ذرا اونچی آواز نال بولو سبحان اللہ اللہ رب العالمین فرماندا ہوا تو رشم سیدا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين يا ذات اليمين واذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة من ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا جدوں پیارے رب دی محبت والے آدھا وطن چھوڑ کے اپنا علاقہ چھوڑ کے کہ ساڈے ایمان نو خطرہ ہے ساڈی حیا پاک نامی نو خطرہ ہے اگر اسا اپنے ماحول دے اندر رہنے ہاں ساڈا ایمان برباد ہو جاوے گا ساڈی پاکی تے حیا تے حرف آوے گا سانو اپنا وطن چھڑنا قبول ہے اپنا علاقہ چھڑنا قبول ہے پر جیڑی گل مولا ناپسند سمجھدا ہے ساڈے اندر آوے سانو قبول نہیں ٹرے نے اپنے وطن وچوں کھاندے پیندے گھرانے دے بندے سن انہاں نے چنگے کھانے دی پرواہ نہیں کیتی سونے بستریاں دی پرواہ نہیں کیتی غار نو ڈیرا لایا مولا ہن اپنا تعلق بیان کردا ہے انہاں جو کرنا سی کیتا ہے ہن رب دستا ہے انہاں میرے واسطے ہر شے چھڈ کے غار وچ ڈیرا لایا ہے ہن میرے ول ویکھو میں انہاں نال کی کرنا گل ذرا چلن دیو بے ذوق ہو کے نہیں ذوق نال بیٹھو ذرا اونچی آواز نال بولو نا سبحان اللہ اللہ تعالی فرماندا وتر الشمس اذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وذات الشمال ذات اليمين واذا غربت تقرضهم ذات الشمال مولا فرماندا ہے جدوں غار وچ سو گئے غار وچ سو گئے ستے کنی دیر تک رہے ترائے سو تے نو سال تک ستے رہے
मैं तनु अल्लाह दे फजलों करम दे नाल फकीर चिश्तियां दे जोड़ियां दे सदका विलायत दी अजमत समझावांगा कुरान मजीद दे लफ्जा नाल समझावांगा ईमान तादा होवेगा ओ सोनियो जदों गार विच जाके सौ गए रब फरमांदा है त्राए सौ ते नौ साल तक सुते रहे तू सूरज वल वेखेगा वतर शमसा इदा तलअत जदो सूरज चढ़दा है तकरीदु तजावर अन कहफी ला तलयमी जरा सज्जा पासा मार के लगदा है वैदा रब तकरीदु हमदा तशिमाल जदो डुबदा है जरा खप्पा पासा मार के जिस राह ते आ रहा हुंदा है आधा राह छड़ देंदा है आधा राह थोड़ा जा बदल लेंदा है रब्बा क्यों त्राए सौ ते नौ साल तक अपना निजाम बदलिया वशम सु तजरील मुस्तकर लिल्लाह दालिक तकदीरुल अजीजुल अलीम मौला फरमांदा है ऐ जरा सूरज टुरदा है असाएं दे वास्ते मखसूस रावा बनाईया ने उना रावा तो हटदा नहीं ए अल्लाह दी तकदीर है ए अल्लाह दी तकदीर है ओ सोनियो इधर वेख्या जे बड़ बड़ी अजीब बात है अल्लाह कुरान दे अंदर बयान फरमांदा है जदो ओ नौजवान सौ गए रब्बुल आलमीन उन्हां दी खातर आधे कायनात दा निजाम किवें बदलदा है रब ने सूरज नूं फरमाया है जदों चढ़ना है उदों जरा सज्जा पासा मार लिया कर जदों डुबना है उदों जरा खब्बा पासा मार लिया कर मौला क्यों फरमाया साडे प्यारे कायनात छोड़ के घर चा डेरा ला सौ गए ने किदे उन्हां नूं धुप ना लग जावे किदे उन्हां नूं तकलीफ ना होवे रब्बा आदि कायनात आदि तकदीर दा निजाम बदलना है रब दसदा है उन्हां माहौल नहीं वेख्या असां उन्हां दी वजह नाल आदि तकदीर नहीं वेखदे उन्हां साडी खातर कुर्बानी दित्ती है असां उन्हां दी खातर तकदीर दा निजाम बदलिया है आख्या है सूरज आदा राह बदल ले पर साडे प्यारियां नूं थोप नहीं लगनी चाहीदी नारा तुसा मार रहे तुसा तवज्जो है सजना जरा दा उखरन बोलो ना सुभान अल्लाह ओ संगीओ जरा तवज्जो नाल मेरी गल नु सुनया जे मौला ताला जल्ला मजदूल करीम फरमांदा है मेरा प्यार उना नाल इना है मेरी मोहब्बत उना नाल इनी है ओ खारे सौ गए जदों सुत्ते पए ने मैं उना नाल किन्ना प्यार करना वा मां होए पुत्तर सुत्ता पिया है ओनु धुप तो बचांदी है ठंड लगदी होवे ते चादर पा देंदी है मेरा रब आलमीन फरमांदा है सानू उन्हां नाल किन्ना प्यार है असां अपने सूरज नूं आख्या है तू अपना राह बदल लै तू अपना राह बदल लै पर साडे प्यारियां नूं धुप नहीं लगनी चाहीदी साडे प्यारियां नूं तकलीफ नहीं होनी चाहीदी रब ने फरमाया अलिका मिन आयातिल्लाह ए रब दियां निशानियां ने ए रब दियां निशानियां ने ए रब निशानियां ने कि असां अपने प्यारियां दी खातर अपना निजाम बदल छड़ने आ अपनियां तकदीरां बदल देने आ अल्लाह आलमीन अगे फरमाया मई अहदिल्लाहु फहुअल मुहतद जिन्हों रब हिदायत देवेगा उन्हों ही हिदायत मिलनी है क्या मतलब जेड़े वली होंदे ने रब दे प्यारे होंदे ने रब दे फकीर होंदे ने रब्बुल आलमीन उन्हां नाल किन्ना प्यार फरमाउंदा है उन्हां नाल किन्नी मुहब्बत फरमाउंदा है उन्हां दा ताल्लुक रब नाल किवें दा रब दा उन्हां दा रब दे नाल किवें दा है फरमाया ये हर एक नूं समझ नहीं आउणी ये उन्हों ही समझ आनी है जिन्हों रब समझावेगा वमई उदनिल
فلن تجد له ولی مرشدا فرمایا جنو رب گمراہ کر دے اون ولی نہیں لبدے اون مرشد نہیں لبدے او سجنا ادھر وے قسم خدا دی کر کے انا پتہ لگیا ہدایت تو ملدی ہے او جدو کسے رب دے فقیر دا دامن ہوندا ہے اللہ دے فقیر دی صحبت ہوندی ہے رب دے پیارے فقیر دے نال تعلق ہوئے قسم خدا دی کر کے انا ہدایت تا ملدی ہے اساں تا کر کے گل کرنے ہاں دوسرے مذہب والے انہاں کول شیخ القران وی ہون گے شیخ الحدیث وی ہون گے بڑے علامے وی ہون گے بڑے فہمے وی ہون گے پر قسم خدا دی کر کے انا ومن یدلل فلن تجد له ولی مرشدا رب العالمین نے دسیا ہے ہدایت واسطے علم نہیں ہدایت واسطے شیخ الحدیث ہونا نہیں ہدایت واسطے شیخ القران ہونا نہیں ہدایت واسطے علامہ ہونا نہیں ہدایت واسطے فہما ہونا نہیں ہدایت واسطے مرشد دا دامن ضروری ہے ولی دا دامن ضروری ہے انہاں کول علم علم بظاہر علم ہو سکدا ہوئے او شیخ القران اون شیخ الحدیث اون ہو سکدا ہے پر قسم خدا دی کر کے انا تینو کسے دوسرے مذہب دے اندر بابے فرید ورگا نظر نہیں آئے گا تیرے دوسرے مذہب دے اندر بابے مہری علی ورگا نظر نہیں آئے گا تیرے دوسرے مذہب دے اندر بابے فرید ورگا داتا حجویری ورگا نظر نہیں آئے گا غوث الورا ورگا نظر نہیں آئے گا قسم خدا دی جے غوث الورا لبنا ہے تے سنیاں دے مذہب دے اندر لبنا ہے جے داتا حجویری ورگا لبنا ہے تے سنیاں دے مذہب دے اندر لبنا ہے اگر بابا فرید لبنا ہے تے سنیاں دے مذہب دے اندر لبنا ہے اگر بابا مہری علی لبنا ہے تے سنیاں دے مذہب دے اندر لبنا ہے باہر نہیں لب سکدا بالکل قصور نہیں بالکل قصور نہیں جگہ ہی تنگ جگہ ہی تنگ جگہ ہی تنگ توجہ ہے سجنا ذرا تو خلل مولا نا سبحان اللہ وہ بالکل سونا چلا رہا ہے ہن اگلی گل سنو انہی گل دے نال قران مجید نے جڑا بیان فرمایا ایک گل ہے توجہ ہے ذرا ذوق نال بولو سبحان اللہ 309 سال تک فقیر ستے رہے اللہ انہاں دے نال اپنی محبت نو بیان فرماندا ہے اپنے تعلق نو بیان فرماندا ہے کہ جے سو گئے مڑ اساں دی کائنات دا نظام بدلیا ہے مگر انہاں نوں دھپ نہیں لگن دتی تاں کر کے حدیث دے اندر آیا ہے کئی انج دے وی لوگ ہوندے نے سر وچ کھٹا ہے کپڑے پر پھٹے پرانے نے کپڑے پھٹے پرانے نے لوگ انہاں نوں اپنے گھراں دے سامنے نہیں کھلون دے نہیں اندے پراؤ جاؤ پراؤ جاؤ پراؤ جاؤ پر رب دی بارگاہ دے اندر دی قدر والے ہوندے نے اگر قسم چک لین مولا تیرے کول ایک کم کرانا ہے رب فرماندا ہے او تقدیر تے بدل دیاں گے پر یارا دی گل نوں نہیں توڑاں گے پورا کر دیاں گے تو ایک گل دساں قرآن مجید دے اندر ایک گل خاص توجہ ہے سونیو ادھر ویکھنا اللہ دے جڑے ولی ہوندے نے رب دے پیارے ہوندے نے اساں آخریا ساڈا عقیدہ ہے قبر دے اندر انہاں دا کفن وی میلا نہیں ہوندا تس آکو گے کتھے عقیدہ ہے کتھے میں قرآن اے قرآن مجید ہونے لفظاں وچوں کڈ رہا لفظاں وچوں بالکل سنے اللہ دے جڑے فقیر ولی ہوندے نے انہاں دا کفن وی میلا قبر دے اندر اساں جاننے ہاں ہزار سال گزر گیا ہوے گا پر میرے غوث الورا دا کفن وی میلا نہیں ہویا بابے مہری علی نو تقریباً 100 سال ہو گیا ہوے گا کفن میلا نہیں ہویا 500-600 سال یا 700 سال 800 سال بابے فرید نو ہو گئے ہون گے کفن وی میلا نہیں ہویا سنیو کتھوں کیدا کڈیا جے اسا قران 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 مجید بیان فرماندا ہے اے جڑے ولی قبر اے جڑے ولی غار دے اندر تے غار وی کنے موئی دو موئی غار ستے رہ کنے سال قران ہے نا قران اے بالکل قران ہے 309 سال قران مجید اندر آیا ہے 309 سال تک ستے رہے بالکل لکھا ہے
ولبسوا في كهفهم 300 سنين 300 وزادوا 99 سال 300 سال 9 سال تک سوتے رہے 300 سال 9 سال تک سوتے رہے تے موڑ جدو اٹھے کی ہویا قال قائل منهم كم لبستم 300 سال 9 سال تک جدو اٹھے اے ذہن چ رکھنا کہ غار دو مو اٹھے آپس دے اندر ایک دوسرے کول پوچھ دے نے یار کم لبستم کتنی دیر سوتے رہے ہاں سنو سنو کتنی دیر سوتے رہے ہاں سوتے کتنی دیر رہے 300 سال 9 سال سنیے اپنا عقیدہ سمجھ اپنا عقیدہ سمجھ ایمان تازہ ہوے گا قال قائل منهم كم لبستم قالوا لبسنا يوما او بعد يوم اخدن یار لگدا ہے یا دیہاڑ پر دیہاڑ بھی نہیں لگ رہا ہے بھائی میں تھوڑا جا مت پہلے آکھیا دیہاڑ سن نہیں یار دیہاڑ نہیں دن نال کچھ تھوڑا سوتے پوری دیہاڑی نہیں سوتے میں ہوں تہاڈے کول پوچھنا سوتے کتنی دیر رہے 300 سال 9 سال او ہماواں نہیں چلیاں ہون گیاں آندیاں نہیں آئیاں ہون گیاں بارشاں نہیں ہویاں ہون گیاں کپڑا ہے پیا رہے 2-3 سال 10 سال 20 سال پھوتا ہو کے ختم ہو جاوے گا اور چھڈو سونیو زہری بات ناخن بھی ود دین مچھاں بھی ودیاں بار بھی ودے نے جدو اٹھے آخرکار ادھر ویکھو کچھ جسم دے اندر تبدیلی آئی انہوں نے آخنا سی یار ایک دن نہیں ویکھو تے نو کڈے وڈے ہو گئے وال ویکھو حال کی بنیا پے نہیں یار کپڑے کی پوتے ہوئے پے نے سارے نا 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 ایک دن نہیں نا بڑا عرصہ سوتے ہیں پر او آن دن ایک دن نہیں ایک دن نال بھی گھٹ سوتے ہیں ہاں سنو سنو غور نہ سنو سوتے کتنی دیر رہے قرآن بیان کردا ہے 300 سال 9 سال ہن میں اس سر توڑ توڑ کے کیوں بول رہا ہوں بھی سر نہ لگ سر ہی نہ آوے تو پھر کیا فائدہ ہے تا میں گل سمجھان دی کوشش کر رہا آخر کار او کپڑے نے ہن کفن ویکھیا جے خارج سمجھو جویں قبر ہے سونیو اگر جسم دے اوتے کوئی اثر ہوندا داڑی شریف سر دیوال شریف کپڑے ہوتے کوئی اثر ہوندا انہاں نے آخنا سی ایک دہاڑ اینی تے کئی سال سی کی حال بنیا پیا کپڑیاں دا اندازہ کرو 300 سال 9 سال تک سوتے رہے ہواواں وی جلدی آون گیا گھٹا وی اٹھدا ہوے گا پر ہوا نو رب فرماندا نا نا ہر پاسے پھیرا پا پر اس غار والے کسے مٹی دے ایک ذرے نو وی نہ جان دیوی تاکہ دنیا نو پتہ لگ جاوے محمد کے غلاموں کا کفر میلا نہیں ہوتا توجہ نہیں فرمائی نے اللہ اکبر بولو سبحان سبحان نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ غوثیہ علماء اہل سنت توجہ ہے سجنہ ذرا دا اخران بولو نا سبحان اللہ سبحان اللہ رب العالمین نے قرآن دے بیان دے انداز نو سمجھ 300 سال 9 سال تو بعد اٹھے آخ دینے لگ دائے این جیسا دہاڑا یا پوری دین میں پورا دہاڑا بھی نہیں اے جھٹ ستے ہاں پتا لگیا رب العالمین نے نا انہ دے کپڑے نو میلا ہون دیتا نا جسم دے اتے گھٹا آن دیتا نا نومن وزن دیتا نا جسم نو خراب ہون دیتا نا تھکاوٹ ہون دیتی و سجنہ جیڑا رب اصحاب کاف 300 سال 9 سال تک غار دے اندر سوا کے کھٹے دا نشان وی نیڑے نہیں جان دیندا او رب العالمین بابے فرید ورگیا دا کفن وی قبر دے اندر میلا نہیں ہون دیندا سمجھ لگی ہے کہ کوئی نہ ذرا ذوق نال بولو نا سبحان اللہ پر خیر سونیو اسا تے کچھ ہور سمجھنا چاہندے ساں کی
कि अल्लाह दे वलिया दे नाल ताल्लुक और निस्बत उनका फायदा क्या होना है। उहन फायदा बयान करना जरा दा उखरल बोलो ना सुबह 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 सुभान अल्लाह। अल्लाह रब्बुल आलमीन जल्ला मजदुल करीम फरमांदा वनु कल्लिबुहुम ذات اليمين و ذات الشمال। मौला ताला अपना ताल्लुक हले ताल्लुक चल रहा है अपना ताल्लुक बयान करता है। असा सूरज दा सूरज दी तपश और धुप नहीं लगन देंदे। दूसरी गल अल्लाह फरमांदा है बंदा सुता होवे एक पासे ते सुता होवे जिस्म थक भी जांदा है मैं उन्होंने क्यों थकन देवा मानू कल्ले बहु सुनो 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 तवज्जो अल्लाह फरमांदा मैं आप है मानू कल्ले बहु दात शमाला तल यमीन वदात शिमाल। तफसीरा चाया है तकरीबन छे महीने या एक साल छ महीने ज्यादा छ महीने तो बाद उन्हों का पासा बदल जाता है। सजे पासे आए तो खब्बे पासे हो जाते हैं खब्बे पासे आए तो सजे पासे हो जाते हैं। रब्बा इन्होंने पासे कौन बदलता है। रब फरमांदा है असा दुनिया वाले नूं दसना चाहने साडा प्यारिया नाल प्यार किन्ना है मानो कल्ले बोहम उन्हां दे पासे मैं आप परतना वां हाय हाय उन्हां दे पासे मैं आप परतना वां। हुण बस ओ जिहड़ी गल मैं जिथे लियाना सी उथे आ गया। सोने सवाल पैदा होंदा उन्हां दे बूहे ते इक कुत्ता भी बैठा सी हाय गल आ गई उन्होंने कुत्ते उन्होंने दरवाजे से कुत्ता भी बैठा सी उन्होंने बूहे उन्होंने चौकट से पर पहरेदार बन गए कुत्ता बैठा है। तफसीरा उठा तफसीरा उठा हर तफसीर वाले ने लिखा है बस मैं एक इशारा देना है हर तफसीर वाले ने लिखा है जो ही ओना वलिया का पासा परतदा है बदलता है नालों नाल इस कुत्ते का भी बदल जाता है। रब परवाह कि नहीं करता है वली थक ना जानते जरा कुत्ता बैठा है वह कुत्ते की परवाह कौन करता है। पर रब्बुल आलमीन ओ जरा कुत्ता वलिया के बूहे ते आके बह गया है रब्बुल आलमीन ओंदी भी परवाह करता है। जिथे वलिया का पासा बदलता है रब्बुल आलमीन नालों नाल कुत्ते का भी बदल छड़दा है। दसने गल समझाना तवज्जो है जरा ज़ोर नाल बोलो सुभान अल्लाह। हर गल इंशाअल्लाह जी तकड़ी दे तौल इंशाअल्लाह तकड़ी दे तौल ते लियावांगा गल बेतुकी ना होसी अकीदा अहले सुन्नत तो हटके ना होसी तवज्जो है जरा ज़ोर नाल बोलो सुभान अल्लाह। अगली गल सुनो त्राए सौ ते नौ साल ओ सुते रहे मरे नहीं सी सुते रहे फौत नहीं सुनोई सुते रहे कुरान में सुते रहे। सोने मसला यह है त्राए सौ ते नौ साल तक सुते रहे बगैर खान पीन के सुते रहे बस वलिया नाल ताल्लुक और निस्बत का फायदा त्राए सौ ते नौ साल तक सुते रहे बगैर खान पीन तू सुते रहे बंदा ते झट झट नहीं करता मर जाता है त्राए चार दिहाड़ गुजरन तो मर जाता है। पर त्राए सौ नौ साल बगैर खान पीन तू सुते रहे सोने एक ही जवाब होवेगा कि रब उन्होंने अपने नूर की खुराक पेश करता रहा है उतले जहान तो आलमे लाहू तो हाहू तो नवासे खुराक आती रही है। सुनो सुनो बस ऐ जी मैं गल करनी सी वो आ गई। सवाल है जरा बूहे ते कुत्ता बैठा है ये भी ते जिंदा रहा है वलिया बारे ते मर जाने हैं उन्हां वास्ते नूर आली खुराक आसमानी आंदी रही है ए कुत्ता इन तुसा छिछड़े पा के आंदे सो इन तुसा दुध पा के आंदे सो ओ किवें जिंदा रहा है बस रब ने दस्या है रब ने दस्या है वलियां दे नाल जुड़ जान दा वफादार हो जान दा फायदा ए हुंदा है। इधर वेखो दरबारा ते जांदे हो तुहानू की लभदा है गार दरबार वली सुते पए ने जेड़ी खुराक जेड़ा नूर जेड़ी रब दी मारफत जेड़ा इंतजाम
काम वलियां वास्ते होता है, जेड़ा बुए थे दरबार थे कुत्ता बैठा है ओनो भी हिस्सा लग जाता है। रब दसदा है वो इंसान घबराना वलियां दे दर ते कुत्ता बैठा है, जेड़ा ओना वल फैज आवे कुत्ते वाल भी आंदा है। तू भी वलियां दे दर ते जावे ए ना समझी खाली आवांगा, जो फैज दाता हजवेरी वल आवेगा जेड़ा इखलास नाल बूए ते बैठा है रब ओनू भी अता फरमा छोड़ेगा। सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे तकबीर, नारे गौसिया, ओला भाई अहले सुन्नत। परसों ने एक गल जरूरी है, एक गल करनी इंतहाई जरूरी है, तवज्जो है जरा दाखल बोलो ना। सुभान आवाज थोड़ी खोल के रखो, आवाज खोल के रखो थोड़ी, तो जो है सजना दर दा उखनन बोलो ना। सुभान अल्लाह, ओ संगियो, ओ संगियो, रब दे वलियां तो कुरान ने बयान की, तवज्जो ए गल बड़ी जरूरी, ओ पिछली गल ले गल दा रबत बहुत जरूरी। रब दे कुरान ने बयान फरमाया जेड़े वली होंदे ने उन्हां दे दर ते बैन वाला कुत्ता भी महरूम, उन्हां दे दर ते बैन वाला कुत्ता भी महरूम नहीं होंदा। सोने हो असा फिर अज महरूम क्यों आ जाने, वलियां दे दरवाजे ते जाने, दिल जिवें परीत लै के गए उवें परीत लै आने। रब दे प्यारियां दे दुए बूए ते जाने, जिवें दिल गाफिल पहला होंदा है जो आने फिर भी दिल गाफिल होंदा है, वजह क्या है? मैं सोने अंदर दा राज भी बयान करना वा, अंदर दा नुक्ता भी बयान करना वा। हाँ, वलियां दे दरवाजे तो कुत्तियां नूं भी मिल जाता है, परीतां नूं भी मिल जाता है, पर वफा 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 ओही होनी चाहिदी है जिहड़ी वफा सहाबे कहफ दे कुत्ते ने कीती सी। गल समझ आ रही? वफा ओही होनी चाहिदी है जेड़ी असहाबे कहफ दे कुत्ते ने कीती सी। ओ थोड़े जा वफा दे नक्शा सुनावा। ए वली जा रहे सन गार वल्ले, ए वली गार वल्ले जा रहे सन। दो ते कैमरे लगे खड़े ने, काफी नहीं है? तो जो है सजना दर दा उखरन बोलो ना। सुभान अल्लाह, अगर आख दे तो मैं अपना मोबाइल भी ला देना, की ख्याल है? मगर अभी तो मेरी गल सुनो। तो जो है सजना दर दा उखरन बोलो ना। सुभान अल्लाह, ओ सोने दर तवज्जो नाल मेरी गल नु सुने, आज गल बड़ी खास है। यही रब दे वली रब दे फकीर जदों जा रहे सन गार वाले जा रहे सन, इन्हां दे पिछे पिछे कुत्ता भी टुरिया है, इन्हां दे पिछे पिछे कुत्ता भी टुरिया है। इन्हां ने वट्टे मारे कुत्ते नु, कुत्ते नु वट्टे मारे, कुत्ते ने रब नु अर्ज की, मौला मैनू बोलन दी तौफीक दे मैं गल करनी। रब ने बोलन दी ताकत दित्ती है, ए बोलिया है, ए बोलिया है, रब ने बोलन दी ताकत दित्ती, ए बोलिया है। आंदा ओ लज पालो मैनू वट्टे क्यों मारदे हो, मैनू भजांदे क्यों जे, मैनू नसदे मैनू नसांदे क्यों जे। फकीरा ने आख्या तू कुत्ता है, कुत्तियां दा काम होंदा है भौंकना, कुत्तियां दा काम होंदा है भौं भौंकना, असा लुक छुप के आ रहे हैं, तू भौंकेगा साडा राज खुल जाएगा। उस कुत्ते ने जवाब दिता ओ फकीरो मैं कुत्ता जरूर हाँ पर भौंकन वाले विचों नहीं है। ओ कुत्ता जरूर हाँ, हाँ कई इंसान होते ने वलिया भौंकते ने, मैं कुत्ता वा पर वलिया भौंकन वाला नहीं हाँ। इतने गल करा तो वजो है जरा जाओ फनन बोलो। सुना नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे तहकीक, नारे हैदरी। ए मेरे हाथ दे अंदर किताब मैं दसना उने तुहानू वखाना, जरा ढिली ढिली सुभान अल्लाह बोलो जिवें पहला बोल रहा हूं। ए किताब इमदादुल मुश्ताक आला हजरत बरेलवी दी, किंदी है वाला
आप सरकार दे जमाने दे अंदर कुत्ता सी, एक कुत्ता सी। आप जिधर जिधर जाते हैं पिछे पिछे जाता है, जिधर जिधर पिछे पिछे, जिधर जिधर पिछे पिछे, और रोजाना आप तकदा है। पर एक दिन वली ने तकिया है, वली किवें तकदा है? ख्वाजा मुल्ला अली कारी रहिमहुल बारी ने फरमाया, नज़रु वली हैसो यजअलुल काफिर मुस्लिमन वल फासिक सालिहा वल जाहिल आलिम वल क़ल्ब इंसाना। फरमाया वली दी निगाह दे अंदर कमाल होंदा है, रब्बुल आलमीन बरकत ते फैजान रख्या होंदा है। अगर वली निगाह करे काफरन मुसलमान कर छड़दा है, फासिका फाजरन नु नेक बना छड़दा है, जाहिलन नु आलम बनांदा है, कुत्तियां नु इंसान बना छड़दा है। फिर होया क्या, इना साहिब कमाल बनिया। साहिब कमाल का लफ्ज मैं अपने को नहीं बोल रहा, इधर लिखे है, इधर लिखे है, इना साहिब कुत्ता, कुत्ता साहिब कमाल। निगाह की जे आखद ने नजर की भी आया है, नजर की भी आया है। मेरे जुनैद बगदादी ने निगाह फरमाई, कुत्ता एना साहिब कमाल हो गया, जिथे भी बैठा उसके आस पास भी कुत्ते, थी थी कुत्ते, चाली चाली कुत्ते, घेरा बना के दायरा बना के बड़े अदब नाल बह जाते हैं। सोनियो इधर वेखना तवज्जो, ये कुत्ता है पर दसो ये पहले भी टुरदा फिरदा सी, पर इहदा अदब एहतराम कुत्ते ना नहीं सन करदे, हुण क्यों पे करदे ने? सोनियो जुनैद बगदादी दे दौर दे कुत्ते भी इनी गल जानदे सन, भावे कुत्ता होवे फकीर दी निगाह पै जावे ओ कुत्ता आम कुत्ता नहीं रहिंदा, जे इंसान ते पै जावे आम इंसान किवें रह जाएगा? नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे तहकीम, नारे हौसिया, उलमाए अहले सुन्नत, पूरे मुर्शिद ख्वाजा मोहम्मद शफी लजपाल। तवज्जो है सजना दरा दा उखरन बोलो ना सुभान अल्लाह, गौर कर नजर तवज्जो करे आज ए कुत्ते पहले भी इस बगदाद शहर च रहंदे सन, पर सोनियो फर्क भी है, ए पाकिस्तान दे कुत्ते नहीं सन, ए पाकिस्तान दे बगदाद दे कुत्ते सन। बगदाद दे कुत्तियां नु पता लग गया है कि आहा जदों वली दी निगाह पै जावे ते कुत्ता आम कुत्ता नहीं रह जांदा, ओ इंसान आम इंसान किवें रह जावेगा? पता लग गया जेड़ा इंसान होके आखे के वली असा बराबर झलिया, तू तो कुत्ते नालों भी भैड़ा है। वो जेड़े कुत्ते होंदे ने वो भी इनी गल जानते ने, वली दी निगाह दा कमाल होंदा है कि कुत्तियां नूं भी साहिब कमाल बना छड़दा है। मैनूं दसो ये कुत्ते पहले तो सामने नहीं सन बैंदे, हुण क्यों बैंदे ने? पता लग गया कुत्ते भी इनी गल जानते ने, इन्दे ते वली दी निगाह पै गई है, मगर ना पालो ते नहीं सन बैंदे, हुण की वेख के बैंदे ने? आखिरकार कुत्तियां नूं भी कुछ दिसदा सी, हाय हाय कुत्तियां नूं भी दिसदा सी, है कुत्ता है सां विचों, पर वली दी निगाह पै गई है सां विचों सी पर सां विचों रिया नहीं। हाय हाय कुत्ते भी इनी गल जानते ने, है सां विचों सी पर जदों फकीर दी निगाह पई है हुण सां विचों रिया नहीं। कुत्ता जानदा होवे ते बंदा ना जाने, मुड़ कुत्तियां नाल भैड़ा होया। खैर सुनियो मैं जिहड़ी गल कर रहा सां उस गल आले पासे आवां, जरा रज़ा उखरन बोलो ना सुभान अल्लाह। दस रहा सां कुत्ता आखदा मैं कुत्ता जरूर हां,
पर भौंकर वालिया विचो नहीं आ कुत्ता जरूर आ पर भौंकर वालिया विचो नहीं आ मैं वफा वाला कुत्ता मैं वफा वाला बस ए खास गल मैं वफा वाला कुत्ता हां किन्नी वफा करेगा आंदा है भावे दरबार ते त्राए सौ नौ साल भावे दरबार ते त्राए सौ ते नौ साल तक भुखा भी रखिया जे मदर छड़ांगा नहीं बुवे ते ही रहना है बुवे ते ही रहना है बस सजना जरा इंसान माड़ा जा आओ खावे परेशानी आवे तकलीफ आवे माड़ा जा हालात घेरा तंग होवे मुसलमान दे खावे लावे क्यों इस्लाम छोड़ के काफरां दे पिछे चलना पैना तरक्कियां लैन वास्ते ओहदे लैन वास्ते तनखावां लैन वास्ते कुरान छोड़ के काफरां दीआं पढ़ाइयां पढ़नियां पैनियां इंज दा गद्दार बेवफा उहनूं वरियां दे दरवाजे तू कुछ नहीं लभदा जिहड़ा मुसलमान मोमिन इंज पक जावे आखे भावे औखा वेला है भावे सौखा वेला है असां अल्लाह दे दीन नूं नहीं छोड़ सकदे ओ दाता हजवेरी दे दरबार ते जावे कसम खुदा दी फजले अहमद चिश्ती वर्गा फकीर बन के आउंदा है नारे रिसालत नारे तहकीर नारे होशिया उलमाए अहले सुन्नत हजरत अलामा मौलाना मुफ्ती फजल अहमद चिश्ती साहब चिश्ती साहब तवज्जो है ना सजना इधर दा उखरल बोलो ना सुभान अल्लाह अल्लाह दे फजल व करम दे नाल साडे इल्म दी सनद उस्ताद साहिब किबला तो चलदी है आखो ते सुनावा इधर दा उखरल बोलो ना सुभान अल्लाह अल्लाह दे फजल व करम दे नाल फकीर ने इल्म उल हदीस उस्ताद इमाम उल गैरत फजल अहमद चिश्ती मुद्दा जिल्लाहु अली आप दे कोल पढ़या आप ने इल्म उल हदीस हुजूर गुलाम रसूल रिजवी अली रहम आप दे कोल पढ़या उना ने इल्म उल हदीस मौलाना सरदार अहमद साहब फैसलाबाद मुहदीस आजम पाकिस्तान दे कोल पढ़या उना ने इल्म उल हदीस मौलाना मुस्तफा रजा खान अली रहम आप दे कोल पढ़या उना ने इल्म उल हदीस हुजूर गौसुल वहादा हुजूर आला हजरत बरेलवी रहमतुल्लाह तआला अलैह आप दे कोल पढ़या उना ने इल्म उल हदीस शाह आले रसूल महार हरवी रहमतुल्लाह तआला अलैह दे कोल पढ़या उना ने इल्म उल हदीस अब्दुल्लाज़ीज़ मुहद्दिस देहलवी दे कोल पढ़या उना ने इल्म उल हदीस इमाम उल हिंद शाहवलीउल्लाह देहलवी मुहद्दिस शाहवलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी दे कोल पढ़या उना ने अबू ताहिर अल मदानी दे कोल पढ़या उना ने इब्राहिम बिन हसन शाहराज़ोरी दे कोल पढ़या उना ने अहमद इब्ने मुहम्मद अल बदरी दे कोल पढ़या उना ने अहमद इब्ने अली शरावी दे कोल पढ़या उना ने मुहम्मद इब्ने अहमद रमरी दे कोल पढ़या उना ने शेखुल इस्लाम ज़करिया अंसारी दे कोल पढ़या उना ने हाफिज़ इब्ने हजर बुखारी वक्त कोल पढ़या उना ने ज़ैनुद्दीन इराकी दे कोल पढ़या उना ने अहमद इब्ने अबी तालिब कोल पढ़िया उन्होंने सिराजुद्दीन मुबारक बिन हुसैन दे कोल पढ़िया उन्होंने अहमद इब्ने अबी तालिब हां उन्होंने अहमद इब्ने ईसा दे कोल पढ़िया उन्होंने हजरत अब्दुल रहमान बिन मुजफ्फर बिन मुहम्मद बिन मुजफ्फर ताबूदी दे कोल पढ़िया उन्होंने इमाम सरखसी दे कोल पढ़िया उन्होंने मुहम्मद इब्ने यूसुफ अल फरबरी दे कोल पढ़िया उन्होंने इमाम बुखारी दे कोल पढ़िया उन्होंने हजरत मक्की बिन इब्राहिम दे कोल पढ़िया उन्होंने यजीद इब्ने अबी बैदा दे कोल पढ़िया उन्होंने सलीमा इब्ने अकवा दे कोल पढ़िया उन्होंने खुद रसूलुल्लाह दे कोल पढ़िया नारे तकबीर बोल मेरे वीर नारे तकबीर नारे रिसालत नारे तहकीर नारे होशिया उलमाए अहले सुन्नत हजरत इलामा मौलाना मुफ्ती फजल अहमद चिश्ती साहब पूरा मुर्शिद ख्वाजा मोहम्मद शफी लजपाल जो है सजना दर दा उखरल बोलो ना सुभान अल्लाह कसम खुदा दी करके आना मेनू गल याद आ गई हजरत इमाम अहमद इब्ने हंबल दी आप दी गल सुनाना ते गौस पाक सरकार अली पासे गल फेरना वा क्यों इमाम अहमद इब्ने हंबल गौस पाक दा पीर है आप दी एक गल सुनाना इसे सिलसिले दी इसे अंदाज दी गल दर दा उखरल बोलो ना सुभान अल्लाह हजरत इमाम अहमद इब्ने हंबल वक्त दा पहला इमाम अहले सुन्ना इमाम अहले सुन्ना सुनिया दा पहला इमाम हजरत इमाम अहमद इब्ने हंबल रजी अल्लाह तआला नो आप सरकार जदों खलके कुरान दा मसला उठया है खलके कुरान ते कुरान रब दी मखलूक है आपने फरमाया ना ना मखलूक नहीं क्यों मखलूक फानी है कुरान फानी नहीं जिवें मौला दी दात बाकी है रब दा कुरान भी हमेशा वा उससे बाकी है ए जदों मसला उठया बादशाह ने आप नु गिरफ्तार किया हाल क्या आप हदीस पढ़ा रहे सन आप दी दा
ताली तो पकड़ के घसीट के फौजी लैके जा रहे ने। पर वक्त दा इमाम रोया नहीं, घबराया नहीं। इस्तिकामत दा पहाड़ है, अजीमत दा पहाड़ है। इमाम अहमद इब्ने हंबल फरमाउंदे ने, मैनू 80 कोड़े इंज दे मारे गए, 80 कोड़े इंज दे मारे गए। अगर एक कोड़ा भी हाथी नू लग जांदा, हाथी भी बुलबुला उठना सी, हाथी भी चीख उठना सी। पर जदों मैनू कोड़ा लगदा है, मैं हाय वाय नहीं करदा, मैं अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ छड़ना। बादशाह ने आप अपने दरबार के अंदर बुलाया, हाथ के अंदर हथकड़ियां, पैरों के अंदर बेड़ियां, गल्लां ते बड़ियां ने। पर मैं जी मतलब और मकसूद की गल है वह सुनाना, कि हाथ के अंदर हथकड़ियां, पैरों के अंदर बेड़ियां पाइया हुई ने। बादशाह आखदा है, अहमद इब्ने हंबल सवेरे मैं तेरे को दलील लेनी कि कुरान अल्लाह की मखलूक नहीं सिफत है, मैं सवेरे दलील लेनी, अगर दलील नहीं देगा मैं कतल कर दियागा। आपने फरमाया सवेर होएगी, देखी जाएगी। कितों सवेर हुई है, आप बादशाह के दरबार के अंदर आए, आंदा है दलील पेश कर। वक्त का इमाम हुन दलील क्या पेश करता है, फरमाया मैं ख्वाब देखा है, माशर का मैदान लगिया होया, नफसा नफसी का आलम है, गामा गामी का आलम है, पकड़ तक करो रही है। मैं रब दी बारगाह दे अंदर पहुंचा वा, मौला ताला जल्ला मजदूल करीम ने मैनू फरमाया, ओ अहमद इब्ने हंबला तेनू मारा पैदियां रहियां ने। मैं अर्ज की, हाँ मौला मैनू बड़िया मारा पईयां ने, तेरे दीन दी खातर मैं के तेरे कुरान नू मखलूक नहीं आख्या, तेरी सिफत आख्या है। रब्बुल आलमीन ने फरमाया, अच्छा तेरे को दलील क्या है, तू किन्दे को सुनया है। मैं रब नू अर्ज की, रब्बा मैं अपने उस्ताद मुहद्दिस अब्दुल रजाक ने कोलू सुने हो। फरमाया मुहद्दिस अब्दुल रजाक नू बुलाओ, मुहद्दिस अब्दुल रजाक, मुहद्दिस अब्दुल रजाक अल्लाह ताला दी बारगाह दे अंदर पेश होए। आप ख्वाब अपना बयान कर रहे हैं, रब्बुल आलमीन जल्ला मजदूल करीम ने पूछा, दस दस ए जेरी गल के कुरान अल्लाह दी मखलूक है सिफत है, अल्लाह दी मखलूक नहीं सिफत है, तू किन्ने कोल सुनया है। अर्ज की, मौला मैं अपने उस्ताद मामर इब्ने मुसन्ना दे कोल सुनया है, मामर इब्ने मुसन्ना नू बुलाओ। ए जेरी गल है, ए जेरी गल के कुरान मखलूक नहीं सिफत है, किन्ने कोल सुनी, इमाम जोरी कोल सुनी है, इमाम जोरी नू बुलाओ। इमाम जोरी रब्बुल आलमीन ने फरमाना है, रब्बुल आलमीन फरमा रहे, ख्वाब बयान हो रहा है, रब ने फरमाया है ओ जोरिया के कुरान अल्लाह दी मखलूक नहीं सिफत है, किन्ने कोल सुनया है। अर्ज करनी है, मौला मैं अपने उस्ताद जनाबे उरवा दे कोल सुनया है। फरमाया उरवा नू बुलाओ, उरवा रब दी बारगाह दे अंदर हाजिर होवणगे। रब फरमावेगा, हरा हाजिर होए ने। रब ने फरमाया कि कुरान मेरा मखलूक, मेरी मखलूक नहीं सिफत है, किन्ने कोल सुनया है। हाथ बन के अर्ज की, मौला मैं अम्मा आयशा सिद्दीका कोल सुनया है। फरमाया आयशा सिद्दीका नू बुलाया जावे, रब दा दरबार है, शहनशाह दा दरबार है, कुल कायनात रब्बुल आलमीन दा दरबार है। अम्मा आयशा सिद्दीका तशरीफ लेके आवणगियां। रब फरमावेगा, रब ने फरमाया ओ आयशा दसो कुरान मखलूक नहीं मेरी सिफत है, किन्ने कोल सुनया है। रब्बा मैं मदीने दे ताजदार दे कोल सुनया है, हजूर पाक तशरीफ लियाणगे। ओ मेरे सोने नबिया ए गल के कुरान मेरी मखलूक नहीं सिफत है, कित्थों सुनया जे। अर्ज करने, मौला मैं जबरील कोल सुनया है, जबरील नू लियाओ, जबरील नू लियांदा जावेगा। रब फरमावेगा ए गल के कुरान अल्लाह दी मखलूक नहीं सिफत है, कित्थों सुनया है। अर्ज की, मौला मैं सुनया नहीं, मैं लौहे महफूज ते पढ़िया है। लब रब्बुल आलमीन लौहे महफूज नू बुलाएगा, दस ऐ जिहड़ी गल, ऐ जिहड़ी गल के कुरान मेरी मखलूक नहीं सिफत है, तेरे ते किवें लिखी गई है। रब्बा मेरे ते कलम नहीं लिखिया है, रब ने कलम नू बुलाना है, तू क्यों लिखिया है। अर्ज करेगा, मौला मैं अपनी मर्जी नाल नहीं चलदा, जिवें तू चलाना है ओवें चलना वा। रब फरमावेगा कलम ने भी सही लिखिया है, लौहे महफूज ते जो लिखी जाए बिल्कुल सोना ने सही लिखी जाए। जो जबरील ने गल कीती है, वेख के गल कीती है, जो साडे मदीने दे ताजदार ने गल कीती है, वो 16 करोड़ ने सही गल कीती, आयशा सिद्दीका ने भी सच बोलिया है। उरवा ने जिहड़ी गल कीती है वो भी बड़ी प्यारी गल कीती है, ज़ोरी भी सच बोलिया है, मामर इब्ने मुसन्ना भी सही गल कीती है, मुहद्दिस अब्दुल रजाक जो बोलिया है हकीकत बोलिया है। कायनात वाले गवाह हो जाओ, अहमद इब्ने हंबल सोच सच्चा है, उन्हें जो आख्या है 16 ने सही आख्या है। अल्लाह क्या बात, क्या बात, अल्लाह या रसूल अल्लाह,
तवज्जो है सजना जरा दा उखरन बोलो ना सुभान अल्लाह हुन जड़िया पिछलियां गल्लां कीतियां सन उहनां दा नतीजा क्या निकलिया वलियां दे दरबार तो कुत्ता भी महरूम नहीं जांदा पर वफा असाबे कहफ दे कुत्ते वाली होनी चाहिए जेड़ा आखे दीन आले पासे चलांगे भूखे मर जावांगे औलाद भूखी मर जाएगी की करिए मौलवी साहब मुआशरे नाल चलने आ ते फिर दीन नाल नहीं चलिया जांदा हुन मुआशरे नाल भी ते टुरना है बरादरी नाल भी ते टुरना है रिश्तेदारा नाल भी ते टुरना है इंदे अंदर वफा नहीं वफा नहीं एलू बलिया दे दरवाजे तू कख नहीं लभना हाँ अगर वफा होवे अगर आखे जीना मरना दीन दे नाले समाना छोड़ जावे दीन नू नहीं छोड़ सकदे बिरादरी छोड़ जावे दीन नू नहीं छोड़ सकदे रिश्तेदार छोड़ जावे दीन नू नहीं छोड़ सकदे भुखे ते मर सकदे हां पर हराम दे नेड़े नहीं जावांगे काफरां दी गुलामी करनी सानू पसंद नहीं है कसम खुदा दी और भावे लख गुनाहां नाल पलीत होवे रब दे वलियां दे दरवाजे ते जावेगा निगाह नाल रंग भी देवणगे जे कुत्ता रंगिया जावे कुत्ते नालों वड्डा पलीत कौन हो सकदा है तू मैं किवें बच सकां तू मैं किवें वेले रह सकने तैनू मैनू भी फैज लभ जाना है पर अंदर वफा ते होनी चाहिए है अंदर गैरत होनी चाहिए है खैर सोनिया ये गल्लां मैं सुनाइया तुहानू वलियां दी निस्बत और ताल्लुक दे हवाले नाल ताल्लुक दा फायदा समझाया और नालों नाल नालों नाल फिर ये गल समझाइए नालों नाल ये गल समझाइए कि ताल्लुक होवे बड़ा फैज लभदा है पर वफा होवे दीन नाल रब रसूल नाल वफा होवे फिर वलियां दे दरवाजे तो बंदा खाली नहीं आउंदा फिर वलियां दे दरवाजे तो बंदा खाली नहीं आउंदा इत्थे गल कर जावां थोड़ी जी जरा उखरल बोलो ना सुभान अल्लाह तवज्जो है जरा उची बात नाल फिर बोलो ना सुभान अल्लाह ओ सजना सानू कई लोग ताना देंदे आखदे ने तुसां कबर परस्त हो कबर परस्त हो कबरां नू पूजन वाले आ मैं आखा ना ना असां कबरां नू पूजन वाले असां कबरां नू पूजन वाले नहीं कबरां नू पूजन वाले नहीं आखदा है क्यों क्यों किवें दलील क्या है मैं आखा मैं दसना वा कबरां नू पूजन वाले नहीं कबरां नू कबरां दे पुजारी कबरां नू पूजन वाले कबर परस्त नहीं ऐ जिवें दीवा हुंदा है चिराग हुंदा है अगर कोई बंदा ताना देवे ताना देवे परवाने नू परवाने तू चे तू ते चिराग परस्ते तू ते दीवा परस्ते उन्हें आखना ना ना मैं दीवा परस्त नहीं हाँ मैं चिराग परस्त नहीं हाँ अगर चिराग परस्त होंदा चिराग परस्त होंदा यही दीवा तीने जी तो पिया होए मैं दे एर गेड़ आले दवाले तवाफ करदा पर दीने मैं नेड़े नहीं जाना किदो नेड़े जाना वा जिदो विचू नूर दिया लैटा निकल दिया ने मैं चिराग परस्त नहीं हाँ मैं तो ना नूर दिया लैटा नाल प्यार करना वा वो सोने असा भी कबर परस्त नहीं हाँ अगर कबर परस्त होंदे हर कबर ते जांदे हर वडेरे दी कबर ते जांदे हर सोनी कबर ते जांदे किबला मौलाना असा उसे कबर ते जाने हाँ जिस कबर विचू ईमान दे नूर दिया लैटा निकल रही होंदिया ने नारे तकबीर नारे रिसालत नारे तहकीम नारे हौसला उलमाए अहले सुन्नत सरकार की आमद मनठार की आमद मक्की की आमद तवज्जो है सजना जरा जा उखरन बोलो ना सुभान किबला परेशानी आवाज दी परेशानी अगर परेशानी बने मैं दस फौरन दसिया जा इंतजाम कर लांगे की ख्याल उची बात बोलो ना सुभान अल्लाह परवाने की मैं मिसाल दी है गल मैदान चाहिए तो सुनाना वा छोटिया छोटिया छइया वीर साहब कबला शाह जी इतनी तशरीफ ला छोटिया छोटिया छइया रब ने इन्हें बड़े बड़े सबक लिखे रखे होंगे ने गल सुनावा तुहानू जाओ कोवे तो जरा उची आवाज नाल बोलो सुभान हुका वेख्या जे हुका वेख्या जे नहीं हुण मेरी गल तू नतीजा ना कढ़िया जे कि मैं तुहानू हुका पींदा आख ना ना आ हुका वेख्या जे बोलो तो सही पैसे वाले मेरे वाले हुका वेख्या जे
फरमाया बुड़ बुड़ नहीं करता हकीकत गल कर त्राए गल मेरे इंज दया ने बंद खुदा दिया मैं पीने वाले अगर अपने अंदर अपना लवेगा तू भी रब वली बन जावेगा त्राए गल के ने हुका आखदा मेरे वल वेखो मेरे वल वेखो हुका आ मैं एडा खुददार हाँ एडा गैरत वाला एडा खुददार हाँ जे मेरे नाल कोई मुँह ना लावे मैनू कोई मुँह ना लावे मैं गल नहीं करदा मैं बोलदा नहीं उदो ही बोलना वा जो मैनू कोई मुँह लादा है मैनू कोई मुँह लादा तो मैं बोलना वा एवं नहीं बोलना एक गल दूसरी गल आखदा हुका आखदा मेरे वल वेखो मेरे वल वेखो मैं आतश फशा पहाड़ फुल फुल जिंद अग रखी होंगी मैं आतश फशा पहाड़ सिर ते चक के घुम घुम के फिर फिर के बज बज के घुम घुम के फिर फिर के बज बज के घुम घुम के फिर फिर के बज बज के अल्लाह दे वलियां अल्लाह दे बंदियां दी खिदमत करना वा कदे उंदी खिदमत कदे उंदी खिदमत कदे उंदी खिदमत कदे उंदी खिदमत तू भी रब दे बंदियां दी खिदमत कीती कर तीजी गल हुका आखदा मेरे वल वेख मेरी एक नड़ी सिद्धी खलोती हुई है तकब्बुर नाल वड़ियाई नाल सिद्धी खलोती है एक नड़ी झुकी हुई है जड़ी नड़ी तकबुर नाल खलोती है ओंदे ते अग रखदे ने ओंदे ते अग रखदे ने वो जड़ी झुकी हुई है ओनू अगले मुंह विच पा के चुमदे ने हुका आखदा मेरे वल वेखो अगर आ करेगा दोज़ख दा इंदर बन जावेगा अगर रब दी बारगाह दे अंदर झुक जावेगा तवाज़ो वाला आजी वाला बन जावेगा वो यकीन ना आवे ते बाबे फरीद दे दरबार ते जाके वेख ले अज भी बाबे फरीद दी चौखट नूं दुनिया चुमदी भी आए सलाम भी करदी है तवज्जो है कि कोई नहीं सोने तवज्जो है आ हुण हुजूर गौस पाक दी चार गल्लां सुनावां तवज्जो है उधर भी आ रहे जिधर जनाब ने फरमाया सो उधर भी आ रहा तवज्जो है सजना जरा दम खलाल बोलो ना सुभान अल्लाह साड़िया आपस गल्ला हुई ने फरमाया दो चीजा के बारे जरूर बोलना उधर आ रहा तो जो है सजरा जरा जाओ कल बोलो ना सुभान अल्लाह सोलियो गौस पाक मीरा रज़ी अल्लाह तआला नु सदके जावा आप दी गल एडियो बंदी मौलवी दे हवाले नाल सुनाना फिर उस बाद गिबतातुन नादर च चार गल्ला सुनावांगा जरा जाओ कल बोलो ना सुभान इधर वेख सजना मेरा गौस पाक मीरा रज़ी अल्लाह तआला नो अशरफुस्सवान किताब दा नाम है अशरफुस्सवान उस दे अंदर लिखया है अशरफ अली थानवी आंदा है मैं ख्वाब देख्या ख्वाब तवज्जो मैं ख्वाब देख्या हाजी इमदादुल्लाह मुहाजर मक्की ए चंगे बंदे सन ता करके सानां नूं रहमतुल्लाह अलैह आखदिया अशरफ थानवी आखदा है मैं देख्या ओने दे उहनां दी कबर है उहनां दी कबर फट गई उहनां दी कबर खुल गई कबर जदों खुली है मैं दीवार ते वेख्या लिखिया होया जी उधर ना वेखो उधर वेखो मैं उधर टुर पैना है उधर ना वेखो ना वेखो उधर मैं उधर टुर पैना जो तुम याद रखे तो जो है सजना जरा दुख नाल बोलो ना सुभान अल्लाह मेरे वल वेंद रहो मेरे वल वेंद रहो सोने प्यार दी गल अशरफ थानवी आखदा है कबर खुली हुई है कबर खुली हुई है कबर दी दीवार बरज़ख वाली दीवार ते मैं वेख्या है लिखिया होया है लिखिया होया है सगे दरगाह है जीला शौ कर चू चूगर कुर्बे रब्बानी मैं खबर दी दीवार ते लिखिया वेख्या है बरज़ख दी दीवार ते लिखिया वेख्या है लिखिया होया सी अगर रब दा प्यारा बनना चाहना है रब दी मारफत लेना चाहना है रब दा वली बनना चाहना है फिर गौस पाक दे दरबार दा कुत्ता बन जा रब दा वली बन जावेगा तवज्जो नहीं फरमाई नहीं दरदा उखलल बोलो ना सुभान अल्लाह तवज्जो है सजना दरदा उखलल बोलो ना सुभान अल्लाह हां सजना इधर वेख बरज़ख दी दीवार ते लिखया है
अगर रब दा वली बनना चाहना है फिर गौस पाक दे दरवाजे दा कुत्ता बन जा, कुत्ता बन जा। इत्थे गल कर जे तवज्जो है जरा ज़ौक नाल बोलो ना सुभान अल्लाह। असा जदों अपने आप नूं आखरे आ तवज्जो, असा जदों अपने आप नूं आखरे आ असा गौस पाक दे कुत्ते आ, असा हजूर दे कुत्ते आ। साडे ते कई इतराद करदे ने आखदे ने लै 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 की होया तुसा गौस पाक दे कुत्ते किवें बन गए, कुत्ता ते पलीत होंदा है तुसा ते बड़ पलीत जे। फिर मसीते की लैन वास्ते आंदे हो, तुसा ते पलीत हो गए, तुसा ते पलीत हो गए। मसीते की लैन वास्ते आयो, मैं आखा चलिया तुसा दे मौलवियां नूं शेरे पंजाब आखदे हो। शेरे पंजाब भावे जमाने दा गिद्दड़ ही क्यों ना होवे, आखदे शेरे पंजाब। अगर कुत्ता पलीत है फिर शेर कित्थों दा पाके, कुत्ता भी पलीत है शेर भी पलीत है। आखदे ने ना ना असा जिहड़ा अपने मौलवी नूं आखिया शेरे पंजाब, उहदा मतलब यह है जिवें शेर बहादुर दलेर हुंदा है साडा मौलवी बहादुर दलेर। मैं क्या झलिया, फिर याद रख ले कुत्ते दे अंदर भी एक वसफ है, जिंदा खांदा है ओनू भौंकदा नहीं। असा नबी दे नां दा खाने आ, हजूर गौस पाक दे नां दा खाने आ, भौंकदे नहीं। जे कोई सलमान तासीर वर्गा नबी नूं भौंके गौस पाक दा नां लै के सताई गोलियां भी तबाह छड़ ले आ। कई भौंकते मर गए तेरे मुनकर, भला कई भौंकते मर गए तेरे मुनकर, जिन्हां दा ईमान रल के पलो। कई भौंकते मर गए तेरे मुनकर, कई भौंकते मर गए तेरे मुनकर, बताओ किसकी गली है, बताओ यहाँ डाल किसकी गली है। क्या जब मर्तबा तेरा गौसे जली है, कई चोर आए तो बनते वली है, कई चोर आए तो बनते वली है, कई चोर आए तो बनते वली चोर आए तो बनते अलग फल, कई चोर आए तो बनते बली है, कई चोर आए तो बनते वली है। अजब मर्तबा तेरे वैसे जली है, कई चोर आए तो बनते कोई चोर आए तो बनते वली है, कई चोर आए अजब मर्तबा मर्तबा अजब मर्तबा। जो है जरा बोलो सुभान अल्लाह। गल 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 किसे दी है, मगर मैं ना यह भी जरा सौखी करने वास्ते अपने तरफ मंसूब करके गल कर लगा। उन्हें एक बार मैं खिताब कर रहे से तकरीर कर दिया, करते पर्ची आ गई और तुसा गौस पाक दी शान बयान कर दियो कि आपने आप डुब्बे मेरे तारे, डुब्बे मेरे तारे, तुसा भी उतार सार सकदे हो। मैं आखा जी बिल्कुल बिल्कुल, असं इस गल वास्ते तैयार हाँ, असं भी डुब्बे बेड़े तार सकने। पर गल है आदे सारे वड़े वड़े मौलवी इकट्ठे करके बेड़े में पा के डुबोना तुहाडा काम है, तारना साडा काम है। सारे मौलवी रला के बेड़े में पा के डुबना तुहाडा काम है, तारना साडा, तारना साडा काम है। बंदा कोल बैठा सी आंदा सी बड़ी वड्डी गल कर दित्ती है, जे अगर तरिया ना ते मोड़। मैं कह दुआ करांगे जे तर पिया ते ठीक है, अगर ना तरिया तो चलो जान ते छोटी जाएगी। जो है जरा ज़ौक़ ना बोलो सो
हुण मैं तुहानू हजूर गौस पाक दी सीरत पाक दी दो गल्लां सुनावां। तवज्जो है जरा ज़ौक नाल बोलो सुभान अल्लाह। ए वेखो मेरे हाथ च किताब है, किताब दा नाम है गिबतत, यानी जिथों मैं इबारत पढ़न लग्या यह है गिबतुन नाज़िर। गिबतुन नाज़िर, गिबतुन नाज़िर लिखने वाला बंदा कौन है? लिखने वाला बंदा हाफिज़ इब्ने हजर, बुखारी शरीफ की शरह करने वाला। कौल जिंदगी जिसने बुखारी शरीफ पढ़ी पढ़ाई, आखिर उन भी गौस पाक की शान लिखनी पई है जी। अंदर दिल में सुकून मिलता है जिथे नबी की हदीसा नाल मिलता है, हुजूर गौस पाक के जिक्र नाल भी मिल जाता है। हाय सुनो, हाफिज इब्न हजर फरमाते ने मैं ता करके हुजूर गौस पाक दी शान दे अंदर किताब लिखी है, इस वास्ते कि जो क्यामत वाला दिन होगा रब्बुल आलमीन मैदान माशर दे अंदर मेरे वास्ते आसानियां पैदा फरमा देगा हुजूर गौस पाक दे जिक्र दे सदके दे नाल। हुण सुनो इहदे च कुछ गल्लां लिखियां ने, मैं जनाब नूं सुनाना, बड़े ईमान ताजा करन वाली गल्ल, जरा ज़ौक नाल बोलो सुभान अल्लाह। शेख मुअम्मर दे हवाले दे नाल हाफिज इब्न हजर रहमतुल्लाह तआला अलैह फरमांदे ने, एक गल सुनो, गौस पाक मीरा रजी अल्लाह तआला अन्हु आप दे बारे मुहम्मद बिन खिजर फरमांदे ने अपने बाप तो रिवायत करदे होए फरमाया, मैं 13 साल गौस पाक दी खिदमत दे अंदर आवांगा, जिस्म शरीफ से मक्खी बैठने नहीं वेखी, ना मदीने के ताजदार के जिस्म से मक्खी बैठनी थी, ना गौस पाक के जिस्म से मक्खी बैठी। ठंडा नहीं हॉल में चल रहा है, की कर लगे सो, ये तो कबाड़े हो जाने से। तो जो है जरा जाओ, तो जो है सजना दरदा उखरल मरो ना सुभान अल्लाह। सजना दरवेख दरवेख फरमांदे ने ताडे वाले उधर सावन पहन ले। तो जो है सजना दरदा उखरल मरो ना सुभान अल्लाह। सोनियो मुहम्मद बिन खिजर फरमांदे ने अपने बाप तो रिवायत कर दिया, आप फरमाते ने मैं 13 साल हुजूर गौस पाक की खिदमत अंदर आवा, फमारईतहु इमताखत वला तरखम वला अवला قعدت عليه ذبابه। फरमाते ने मैंने 13 साल मैं नहीं देखा हुजूर गौस पाक ने कदे खंगार सटिया होवे, कदे नक साफ किया हो, क्या मतलब इंज का मैल बनया ही नहीं, वला कादत अलैहि ज़ुबाब। फरमाया 13 साल तक मैं नहीं वेख्या के हुजूर गौस पाक दे जिस्म ते कदे मक्खी बैठी होवे, ना मदीने दे ताजदार, अगली गल करी गल सुनया जे, जब ना मदीने दे ताजदार दे जिस्म ते बैठी है, ना हुजूर गौस पाक दे जिस्म ते बैठी है। आग बाप को पूछा गया, लजपाला लजपाला तुहाडे जिस्म ते मक्खी क्यों नहीं बैंदी? आपने जरा जवाब दिता, फरमाया जिन्हें दिल दे अंदर ना दुनिया दी मैल होवे, ना आखरत दा शहद होवे, दुनिया नू मैल फरमाया, आखरत नू शहद फरमाया, फरमाया ओंदे जिस्म उते कदे मक्खी नहीं बैठ सकदी। दस्या है गौस ने जो भी किया है दुनिया की तलब वास्ते नहीं, जन्नत की तलब वास्ते नहीं, सिर्फ मौला की रजा वास्ते ही किया है। इत्थे रिवायत सुनाना वा जरा उखरल बोलो ना सुभान अल्लाह। हुजूर गौस पाक मीरा रजी अल्लाह तआला अपने बड़े पीर दी गल्लां सुन, इंसान किवें बनदे ने काफरां दी गल्लां दे नाल, बंदे इंसान नहीं बनदे जानवर बन जांदे ने, तां अगले कुत्ते पालदे ने कि इंसानां विच वफा नहीं, चलो कुत्तियां विच लब जावेगी। ओ सजना अंग्रेज काफिर ओ बंदियां नूं कुत्तियां नूं भैड़ा बनांदे ने,
رب دے ولی محمد دے غلام ہوندے نے او نگاہ کر کے کتیاں نو انسان بنا چھوڑ دے دے جڑا دنیا دا حریص کتا ہوئے ہر ویلے دنیا دی ہو ہو لگی ہوئے او ولی پیر نہیں ہوندا میرا غوث پاک میرا رضی اللہ تعالی عنہ بیٹھے ہوئے نے پتا لگیا ہے کسے نے آ کے دسیا ہے لجپالا جناب دا مال نال لدیا ہویا بیڑا آ رہا سی مال نال لدیا ہویا بیڑا آ رہا سی او ڈب گیا ہے او ڈب گیا ہے آپ نے تھلے ویکھیا دل ول دل ول ویکھ کے فرمایا الحمدللہ थोड़ी देर तो बाद बंदा भजिया हुआ है आता लजपाला जेड़ा बेड़ा डुबिया सी तरफिया है तोड़ बने आ गया है आपने मुड़ थल्ले नजर मारी थी फरमाया अल्हम्दुलिल्लाह लोगों ने पूछा लजपाला बेड़ा डुबिया है फिर फरमाया अल्हम्दुलिल्लाह तरिया है फरमाया अल्हम्दुलिल्लाह रात क्या है फरमाया जिदो डुबिया सी मैं अपने दिल वाल वेख्या कि किदे दुनिया दी मोहब्बत दे अंदर माल जाया होया किदे मेरा दिल ते बेचैन नहीं हो गया पर मैं जिदो दिल वाल निगाह मारी है मेरा दिल ते रब दे प्यार ते मोहब्बत दे वाली मुतवज्जे सी मैं अल्हम्दुलिल्लाह पढ़िया है कि दुनिया दा माल डुबिया है पर मेरा दिल नहीं बदलिया मेरा दिल नहीं घबराया जिदो दस्या गया है माल तर गया है फिर मैं दिल वेख्या है कि किदे खुशी दी वजह नाल मौला तू गाफिल तो नहीं होया फिर भी दिल रब दे जिक्र दे अंदर मसरूफ सी मैं फिर अल्हम्दुलिल्लाह पढ़िया है खास फरमांदे ने मैं खुश होया वा भावे माल डुबिया है भावे तरिया है मेरे दिल ने माल दी परवाह नहीं की अपने मौला दी याद च रिया है جو ہے سجنہ دردہ اخرال بولونا سبحان اللہ اگے لکھے آئے ولا قام لحد ولا جلس على بسات ملک ولا اکل لهم طعام میرا غوث کڈے وڈے ذہن دا مالک سی کڈے وڈے ذہن دا مالک سی کڈے روب والا سی کڈے جلال والا سی کڈا دنیا تو بے پرواہ سی فرماؤں دینے میرا غوث فرمایا کدے کسے وڈے بندے واسطے کھڑا نہیں ہویا تو وڈا بندہ آیا ہے تگڑا بندہ آیا ہے میں بادشاہ آیا ہے میرے غوث نے کدے پرواہ نہیں کی تھی ایڈا خوددار بندہ سی چٹائیاں تے بہ جاندے سن پر والا جالا سالا بساتی ملک فرمایا کسے بادشاہ دی چٹائی تے میرا غوث نہیں بیٹھا جنہاں نگاہ مصطفیٰ نال فیض ملیا ہوئے او بادشاہ دی پرواہ نہیں کر دے او تے اس شہنشاہ مدینے دے تاجدار دے دربار دی پرواہ کر دے لے سبحان اللہ کیا بات کیا بات آئے ہائے وجہ ہے سجنا سنال بولو سبحان اللہ تاخ نے آرے تخت سکندر پر وہ تھوکتے نہیں تخت سکندر پر وہ تھوکتے نہیں بستر لگا ہوا ہے جن کا تیری گلی میں بولو نا سبحان اللہ ولا اکل لهم طعاما میرا غوث دنیا تو ادا بے پرواہ سی فرمایا آپ نے کدے بادشاہ دا کھانا نہیں سی کھاتا آپ دیئے گل سنانا درد اخرال بولونا سبحان اللہ غوث پاک میرا فرمو دے
मैं जदों अपनी बस्ती गीलान तू बगदाद शहर वल आया वा पालो शहरां दे किले हुंदे सन किलियां दे दरवाजे हुंदे सन मैं दरवाजे खुलाया वा मेरे कोल खिदर अली सलातो सलाम आ गए आपने फरमाया अब्दुल कादर सात साल तक अंदर दाखल नहीं होना सात साल तक अंदर नहीं जाना सात साल तक मेरा गौस सब्जियां धोन वाले बगदाद दे बाहर जड़ी नहर चलती सी सब्जियां धोंदियां जड़े छिलके सट जांदे सन आपने सात साल आधे आप ना सब्जियां दे छिलकियां ते गुजारा कराया इस हद तक के सब्जी दा निशान मेरे गौस पाक दी गर्दन दे अंदर जाहिर हो गया सब्जी दा रंग गौस पाक दी गर्दन दे अंदर जाहिर हो गया जिन्हें अपने मौला नू मनावन दी खातर सात साल सब्जियां ते गुजारा कराया होवे सब्जियां दे छिलकियां ते गुजारा कराया होवे ओ दुनिया दे बादशाहां दी कदे परवाह नहीं कर सकदा चरगे मुर्ग खान वाले रब दे वली नहीं होंदे अल्लाह दे फकीर चरगिया मुर्गिया नाल नहीं बनदे गौस पाक दी सीरत वेख तैन पता लगे रब दा वली किवें बनदा है सुनो अगली गल सुनो आप फरमांदे न वकान मा जलालत قدره وعنو بمنزلاته وسعات علمه يقف مع الصغير ويوقر الكبير ويبدأ بالسلام ويجالس الضعيف ويتواضع للفقراء ويتعاظم على الرفعاء فما كان يقوم لأحد من العظماء ولا الأعيان ولا أتى بباب وزير ولا سلطان نانا ايميني ذرا ٹھرک پیار نال بولو نا سبحان اللہ फरमाते ने एडी उच्ची शान रखने वाला एडा बुलंद रुतबा रखने वाला गौस पाक मीरा एडा इलम सी एडे वड़े इलम वाला इमाम जौज़ी वक्त दा मुहद्दिस और मुफस्सर होया ایک بار حضور غوث پاک دی بارگاہ دے اندر حاضر ہوئے علم دا مقام سن میرے غوث پاک دا علم کتنا سی امام جودی حاضر خدمت ہوئے میرے غوث پاک بیان کر رہے ہیں قرآن دی آیت پڑھی پہلی تفسیر بیان کی امام جودی کول بندہ بیٹھا ہویا ہے اندے سرکار اے جڑی تفسیر بیان ہو رہی ہے تو ان پتہ ہے آپ نے فرمایا پتہ ہے دوسری تفسیر ہاں پتہ ہے تیجی ہاں پتہ ہے چوتھی ہاں پتہ ہے آپ نے یارہ تفسیراں کی دیا ایک آیت دیا امام جودی فرماؤں دے نے میں نے پتا ہے آپ نے اگے گل شروع کی تھی یارہ تفسیراں بیان کی تھی یارویں تو جدو اگے گل چلی ہے چالی تفسیراں بیان کی تھی یارہ تو بات امام جودی ورگا بندہ بھی آخر ہے جڑی گل غوث بیان کر رہے میں نوئی دائے پتا نہیں جڑی گل غوث بیان پہ کر دائے میں نوئی دائے علم نہیں میں نوئی دی خبر نہیں وہ سجنہ چالی تفسیرہ بیان کر کے آپ نے فرمایا ایک قال دی گل سی ہونا حال والے آنے جو ہی آپ نے اکتالویں تفسیر بیان کی تھی امام جوزی نے اپنا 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 گریبان چاک کر دیتا ہے اے میرے غوث پاک دا دربار اور علم ہے کہ ابن جوزی ورگا بھی منگتا بن گیا آیا بیٹھا ہے سنو فرمان دے نے اے دا علم رکھن والا بندہ یاقف مع الصغیر فرمایا آپ بچیاں دے کول کھلو رہن دے سن ایڈا وڈی شان رکھن والا بندہ
फरमाया निके निके बाल खलोते ने आप उन्होंने जाके खलो रेंदे ने दो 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 सबब एक आजी करना मकसूद क्योंकि जरा वड्डा होवेगा उन्दा जी करना मैं वड्डे नाल खलोवा मेरा गौस दसदा है मेरे दिल दे अंदर वड़ियाई नहीं वड़ियाई वाला रब दा वली नहीं हो सकता गौस किवें हो सकदा और दूसरा बच्चियां दी तरबियत करना मकसूद हुंदा सी जेरे बाल हजूर गौस पाक दे कोल खलो रहे ने उन्हां दे अंदर दा हाल क्या होवेगा उन्हां दी पाकी दा हाल क्या होवेगा सोनियो सजना ये दरवेख गल जिना बाला जम जाना लट वेखना होए ओना जमाने दा कमीना नहीं बनना ते होर क्या बनना है और जिना बचपन गौस पाक कोल गुजारना है ओना वक्त दा गौस नहीं बनना ते होर की बनना है अगे सुन अगे सुन भाई वकीरुल कबीरा आप वड्डी उम्र वाले लोगों की इज्जत करदे सन वड्डी उम्र वाला बंदा आपके सामने आया आप उनकी कदर करनी उनकी इज्जत करनी अगे सुनो वायु जाली सुदाइफा आप कमजोर थे माड़े बंदे नाल बैंदे सन अज आखदा है मैं गौस पाक दा मुरीद आ मनन वाला वा कोई माड़ा आवे तो उन्हें नेड़े नहीं लगे दिंदा परा जा परा सिर ते चढ़ बैंदे परा तमीज ही कोई नहीं हाथ दे दस्ताने चढ़ाए होंगे ते तेरे हैं मुन दी जरा सी मेरे हाथ अनु ना लग जावे तेरे ते पैरां दे अंदर रखना चाहिए ना जेड़े मोमन दे मुंह दी कदर ना आवे चाई खड़े ते कि मेरे मुन जरा सी हाथ ने जरा सी ना लग जावे हाय मेरे हाथ ने जरा सी ना लग जावे ते कोई वडेरा आ जावे कोई तगड़ा आ जावे कोई पैसे वाला आ जावे लैंड क्रूजर वाला आ जाए टाई शाई पाई हुई है ते पैंट शर्ट पाई हुई है फिर पीर साहब नु बिठाने वास्ते थान लब सरकार इथे रहो इथे तशरीफ लाओ सरकार इथे तशरीफ लाओ इथे तशरीफ लाओ मुंडा बोतल आया है जी अगर कोई माड़ा आवे हजूर दी सुन्नत रखी है पाक शरीफ रखी नेड़े आवे ओ पराओ सिर ते नहीं चढ़ जांदा पराओ जा पराओ पराओ होत बैठो उत पर सरकार इथे आके बहु इंसाना दी बेकदरी होवे ते डंगरा दी कदर होवे है तो गौस का वारस तो नहीं हो सकता हाय ओ गौस का वारस कित होगा वही उजाली सुदाइफा आप दे नाल कदे भी वडेरा बंदा नहीं सी बैंदा जदों तो भी बिठांदे सन माड़े बंदे नु बिठांदे सन अगे अगे वही तवादा उलिल फुकरा है वही तादम अल रुफा है मेरे गौस की सीरत सुन मेरे गौस का किरदार सुन जदों भी कोई वड्डा बंदा आया है बड़ा बंदा आया है जे अगर कोई माड़ा आया है गरीब आया है कमजोर आया है मेरा गौस उन बैठ के नहीं सी मिलदा खड़े हो के मिलदा है कोई माड़ा गरीब आ गया कोई कमजोर आया है माल दौलत कोई नहीं मेरे गौस पाक दी बारगाह दे अंदर आया है हजूर गौस पाक को दे वास्ते उठ पैदे सन हाय हाय वक्त दगाओं से वक्त दगाओं से जिंदी आँख ना रब तकदीरा बदल दे खड़े हो जाते सर पर जिदो कोई बड़ा बंदा आंदा है मेरा गौस कदे किसे बड़े बंदे नु उठ के नहीं सी मिलिया वडियाई नाल मिलिया है तां के इना दा तकबर टूट जावे माड़िया नु खड़ा हो के मिलिया है तां के इना दा टुटा दिल चढ़ जावे बड़े नु आप वड़ियाई नाल क्यों मिले क्योंकि बड़ा चांद है मैंने कोई उठ के मिले उठ के सलाम करे तकबर है मेरा गौस तकबर ते पहाड़ पाश पाश कर सकता जो कि माड़ा है माड़ा है पता माड़ा बंदा ना जो मिलेगा टूटे दिल ना मिलेगा यार मैंने किसी ने की सलाम करना है यार मैंने किसी ने केड़ा उठ के मिलना टूटे दिल ना लाया मेरा गौस पाक दूरों आ रहा है आप उठ पैन हाय हाय जिदे वास्ते लखा वली इस्तकबाल वास्ते खड़े हो आप उठ पैन क्यों गरीब माड़ा बंदा आ रहा है जहरी बात माड़ा बंदा होवे तो उन्हें वास्ते इस्तकबाल गौस पाक वर्गा करदा होवे तो उनका दिल टुटिया होया जुड़ेगा नहीं तो होर की होएगा नारे तकबीर नारे रिसाल नारे गौसिया
साडा पीर बाहू बोलिया सुनावा दर दौखरन बोलो ना सुभान अल्लाह। फरमाया जिउंदे मरी ओ जरा यार दे पारो सये ऊंचे कोई सुटे यारा कुत्तर कूड़ा अते बांग अरूड़ी रही है बहुचू रखे सो रहिए नारे तकबीर नारे रिसालत नारे ताकी नारे रसिया उलमाए अहले सुन्नत तजो है सजना दर दा उखरन बोलो ना सुभान अल्लाह। सजना इधर वे मेरा गौस पाक मीरा आप दी सिफत सुन रहे हैं। आपने कदे वड्या दी परवाह नहीं सी कीती वडेरियां दी परवाह नहीं सी कीती जेड़ा वडेरियां वास्ते उठ उठ के मिले गरीबा नु नेड़े ना आंदे वे गौस पाक दा मुरीद मनन वाला कित्थों हो सकदा है गौस पाक दा फैज याफ्ता कित्थों हो सकदा है। सजना जेड़ा जमाने नाल बदले ओ मेरे गौस दा वारिस नहीं होंदा गौस दा वारिस मेरे मुर्शिद लजपाल ख्वाजा शफी वर्गा होंदा है। जमाना बदलिया है पर मेरे शेख दी तबीयत नहीं बदली जमाने ने आख्या इंसान दी जहादा उते चर जान नाल इज्जत है पर मुर्शिद करीम ने दुनिया नु सबक दिता जवानों नाना जहादा विच चर जान नाल इज्जत नहीं इज्जत वाला रब दा ना है जरा रूड़ियां ते रोल रहा है नालियां ते रोल रहा है कटरा विच रोल रहा है। अगर इज्जत चाहना है माला लई आ रूड़ी थे अल्लाह दे ना दी खातर इधरो गंद विच हाथ पावेगा मौला तेरी इज्जत बुलंद फरमाओ छोड़ेगा जो है। सजना जरा ज़ौक नाल बोलो ना सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। तू साखोगे गल क्यों पे कर दे सोनिया मैं अपना मुर्शिद समझ के नहीं कर रहा मजबूर हो के किथे मौला दा ना किथे किथे रूड़ी मौला दा ना रूड़ी दिल नहीं करता मगर बोल रहा है मौला दा ना गदर नाली ना पीर नु ख्याल है ना मौलवी नु ख्याल है हर एक अपनी टौर बना दे चक्करां दे अंदर हाँ अपनी टौर बना दे चक्करां दे अंदर अपनी अशाना बना दे चक्करां दे अंदर कि मेरा नाम ऊंचा होए मेरे नारे बजे इन्हों कोई तू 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 करके बुलावे इन आग लग जावे इन मेरी कदर नहीं इन मेरी इज्जत नहीं रब दा ना अखबार इश्तहारा ते अपनी अखा नाल वेखे नालियां बल्कि खुद इश्तहार छपवावे लावे बारिश आवे नाल हवा चले तो छोटे छोटे टुक टुकड़े हो गए नालियां विच जावे पर इनू परवाह ना होए जो दुनिया नू अपने कपड़ियां दी परवाह होवे जुतियां दी काबल कौम नू अपनी जुतियां दा ख्याल होवे रब दे नां दा ख्याल ना होवे अखबार ते अल्लाह दा कुरान लिखया है नालियां विच रुलदा हो कौम सो गई अंधी हो गई
हर एक नो अपना ख्याल है पर अपने रब का ख्याल नहीं। मैं तां बोलिया मजबूर हो के ओ जात पाके ए ओ पापा ए जिस नो रब्बुल आलमीन इस गुस्ताखी बेअदबी दे दौर दे अंदर अपने अदब का ऐसा वल सिखाया दुनिया महल बनाए ने उस बाबे ने दुनिया नू महल बनान दा सबक नहीं दिता कुरान महल बनान दा सबक दे चलिया है। नारे तकबीर बोल मेरे वीर नारे तकबीर नारे रिसालत नारे तहकीर नारे रोशिया दूसरे पासे बेगैरती बेगैरती वे कदे वेला कल तक ना छू सकती थी जिनको फरिश्तों की नजर आज वो रौनक बालार नजर आते हैं इधर वेख जिन्ना दे सिर दे वाल आसमान दा सूरज भी नहीं इसी वेख सकदा अज लत्तां नंगियां होईयां ते चौका ते टकी जिया दुनिया वेख्या पर किसे दी अख ना खुली किसे दे ज़मीर दे अंदर दस्तक ना होई ये ते इमाम उल गैरत बाबा फजल अहमद चिश्ती है जवान ते जवान रह गईया ओने जमदियां बच्चियां नू घर दे अंदर बिठाण दा सबक दे छोड़िया है। सुभान अल्लाह हक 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 हाय सजना इधर वेख गल इश्क दी हो अलामत मेरा आला हजरत बनया है गल गैरत दी होवे अलामत बाबा फजल अहमद चिश्ती बनया है कोई मोहब्बत दी गल होवे दुनिया अंगूठे चुमे कोई नबी दे इश्क दी गल होवे दुनिया खनाए अहमद रजा दा मनन वाला होवेगा आज भी जदों दुनिया दी निगाह उठदी है नौजवान रूड़ियां ते फिरदा है रब दा नाम लभदा फिरदा है कोई चिश्ती दा मनन वाला होवेगा अजी पर्दा खैरत बीबी पूरे बुरके दे अंदर छुपी हुई है दुनिया फट आखदी है ए खाजा शफी लजपाल फजल अहमद चिश्ती दा मनन वाला होवेगा रब आलमीन ने खैरत नु उस्ताद फजल अहमद चिश्ती दा निशान बनाया है ता दुनिया आप नु इमाम उल खैरत आखदी है। नारे तकबीर नारे रिसालत नारे तहकीर इमाम उल खैरत हजरत अलामा मौलाना मुफ्ती फजल अहमद चिश्ती साहब। ओ सोनिया किन्ना रब दा करम होया है जिस रब ने नहीं समझ दिती धियां बहना बदारा वास्ते नहीं घर दी चार दीवारी वास्ते ने जो घर दे अंदर थी बहन पर दे हया नाल बह के रब दा कुरान पढ़दी होवे रब दा शुक्र भी अदा कीता कर ते बाबे चिश्ती दा सुंदर आले पासे मुंह करके शुक्र अदा कीता कर ओ जिने गैर दा सबक दवा के साडी इज्जतां नू घरां दे अंदर बिठा छड्या है। जय सजना चलो हुण आखर दे अंदर तुहानू पीर गौस पाक दी एक करामत सुनावां सुभान बड़ी करामत उधरा एक खास नतीजा निकलेगा तब कल मुका देंगे तवज्जो है जो है सजना दर दा उकरल बोलो ना सुभान अल्लाह लिखिया वकाल मंसूर बिन मुबारक अलवासती मंसूर वास्ते मंसूर बिन मुबारक वास्ती फरमांदे ने دخلت وانا شاب على الشيخ عبد القادر ومعي كتاب يشتمل على شيء من الفلسفة والروحانيات فقال لي قبل ان ينظر في كتابي يا منصور بسر رفيق الكتاب فرمان در میں حضور غوث پاک دی بارگاہ دے اندر حاضر ہویا میرے ہاتھ دے اندر کتاب سی جس دے اندر فلسفہ تے سائنس لکھیا ہویا
मैं लुका के इस तरह छुपा के वलेट के ले आया हूं। गौस पाक ने किताब वल वेख्या नहीं, कबल अय्यन रैला फी किताबी, मेरी किताब वल वेख्या नहीं, बगैर वेखन फरमाया मनसूर बेसर रफीक किताब, फरमाया बड़ा भैड़ा साथी नाल लई फिरना, किताब सेस दी सी, आपने फरमाया बड़ा भैड़ा साथी नाल लई फिरना, कम फक्सल हो जा उठे नु धो दे, कच्ची लिखाई होंदी सी, फरमाया उठे नु धो दे, सुन सुन हुन पता लगेगा हुजूर गौस पाक दा मन्नन आला केड़ा है, तवज्जो है जरा, जाओ खुदा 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 उठे सुनो धो दे, आ फरमा दे फाजम तो अन्ना जलहु फी बैती वला हमे वला हमलहु, फरमाउंदे मेरे दिल दे अंदर साइंस फलसफे का बड़ा शौक सी, मैं सोचिया दिल दे मैं दिल दे अंदर सोचिया इंज करना वा इनू घर दे अंदर रख देंगा, इंदा तो बाद नाल लेके नहीं आवांगा, धोंदा नहीं आ घर दे अंदर रख देना वा, हुजूर गौस पाक दी बारगाह वल लेके नहीं आवांगा, मैनू शौक बड़ा सी फलसफा साइंस पढ़न दा, ए जदों मैं सोचिया अब्दुल कादर जिलानी ने मेरे वल वेख्या, बस मैं उठन लग्या सा, मेरे को उठ्या ना गया, इंज लगता है जिवें पैरां विच बेड़ियां पै गईआं ने, आपने फरमाया किताब मेरे मेरे वल कर, किताब मेरे वल कर, आपने किताब फड़ी, फरमाया जो खोली लिखे फ़ाइदा हुआ काग काग अब्जद, फरमाया सारे सफ़े चिट्टे हुए पैसे हर शाही उड़ गए, लई सफी ही किताब दे अंदर कुछ भी नहीं रहा, बिल्कुल साफ हो गई, फिर आपने बंद की थी, फरमाया यार इस अंदर ते अल्लाह दे कुरान दी फजीलतां लिखी हुई ने, जो ही खोलिया फ़ाइदा हुआ फ़ज़ाइल कुरान भी अहसन खत खत खरी, जो मैं दोबारा खोलिया ते विच कुरान दी अजमत दियां हदीसां लिखियां हुईयां सन, ओ सजना ए मेरा गौस पाक मीरा है, फलसफा साइंस पढ़ने वाला बंदा आया, मेरे गौस पाक ने फरमाया बड़ी भैड़ी शह ना ले फिरना है, सजना सजना इधर वेख, फलसफा साइंस लिखिया, फरमाया बड़ी भैड़ी शायरी फिरना है, विच लिखिया वे एक राजा एक रानी, राजा बैठा बीन बजाए, रानी बैठी गाना गाए, तू मैं देख दे ये पुत्र राजा रानी दे गाने पड़ेगा उसकी में खुश होएगा, सोनिया ए डबल पी एल ई ए पल सी फार का कैट डी फार डॉग, बच्चा जानवर ते डंगर जो इब्तदाई जिंदगी होंगी जानवर ते डंगर गुजरनी है, उन्हें डंगर नहीं बनना ते होर क्या बनना है, मेरा गांव उसकी मेरा दी होएगा, सजना इधर वे जिन्हें कुरान नु कंड कीती होवे ते कुरान पढ़ावांगे ते भुखे मर जावांगे, मेरा गांव उस कोना नु किवें पसंद करेगा, गांव उस पाक दी बारगाह दे अंदर बंदा हाजिर खिदमत पे आंदा है, ओंदे हाथ दे अंदर किताब फलसफे वाली साइंस वाली, आपने फरमाया बड़ा भैड़ा साथी नाल लई फिरना है, तेरे हाथ दे अंदर ए नहीं होना चाहिदा मौला दा कुरान होना चाहिदा है, जेड़ा रब दे कुरान नु कंड करके इंग्लिश बुक सीने नाल लई बैठा होवेगा, मेरा गौस हुंदे ते कदों राजी हूं, हुजूर गौस ने ते कदों राजी ਤੇ ਕਦੋਂ ਖੁਸ਼ ਹੋਣਾ, ਕਸਮ ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਾਫਰਾਂ ਦੀ ਪੜਾਈਆਂ ਨਾਲ ਗੌਸ ਵਰਗੀ ਨਹੀਂ ਬੰਦੇ, ਰੱਬ ਦੇ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਤਲਾਵਤ ਨਾਲ ਗੌਸ, ਔਰ ਇਹ ਵੀ ਗੱਲ ਹੈ ਅਵਾਰਾ ਮਾਵਾਂ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਗੌਸ ਨਹੀਂ ਬੰਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਮਾਵਾਂ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਬੰਦੇ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਅੱਖ ਨਾਲ ਗੈਰ ਬੰਦੇ ਨਾ ਵੇਖਿਆ ਹੋਵੇ, ਕੰਨ ਨਾਲ ਗੈਰ ਦੀ ਗੱਲ ਨਾ ਸੁਣੀ ਹੋਵੇ, ਹੱਥ ਗੈਰ ਨੂੰ ਨਾ ਲਾਇਆ ਹੋਵੇ, ਕਦਮ ਘਰ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਨਾ ਰੱਖਿਆ ਹੋਵੇ, ਕਸਮ ਖੁਦਾ ਦੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਗੋਦ ਚਾਹਣ ਵਾਲਾ ਗੌਸ ਨਵਰਾ ਵਰਗਾ ਹੁੰਦਾ, ਬਾਬਾ ਫਰੀਦ ਵਰਗਾ ਹੁੰਦਾ, ਮੇਰੇ ਅਲੀ ਵਰਗਾ ਹੁੰਦਾ,
ਸ਼ੋਰ ਗੱਲ ਏ ਆ ਮਾਵਾਂ ਦੁੱਧ ਪਵਾਵਨ ਨਾਲ ਗਾਣੇ ਸੁਣ ਪੁੱਤਰ ਰਾਹੀ ਸੁਲਤਾਨ ਏ ਜੇਕਰ ਮਾਂ ਇਧਰੋਂ ਦੁੱਧ ਪਿਲਾਵੇ ਨਾਲ ਨਬੀ ਦੇ ਫਰਮਾਨ ਪੜ੍ਹੇ ਦੁੱਧ ਪਿਲਾਵੇ ਨਾਲ ਰੱਬ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹੇ ਦੁੱਧ ਪਿਲਾਵੇ ਨਾਲ ਨਬੀ ਦੇ ਦਰੂਦ ਪੜ੍ਹੇ ਹੁੰਦੀ ਗੋਦ ਚਾਨ ਵਾਲਾ ਪੀਰ ਬਹੁ ਸੁਲਤਾਨ ਵਰਗਾ ਹੁੰਦਾ ਬਸ ਥਕਾਵਟ ਮੈਨੂੰ ਢੇਰ ਸਾਰੀ ਸੀ ਸੁੱਤਾ ਮੈਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸਾ ਰਾਤ ਕੱਲ ਸਫ਼ਰ ਵੀ ਕੀਤਾ ਜਗਾਰਾ ਵੀ ਹੈ ਸੀ ਖੈਰ ਇਹ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਫਰਮਾਈ ਕਿ ਕੁਛ ਨਾ ਕੁਛ ਫਿਰ ਵੀ ਬਿਆਨ ਹੋਇਆ ਬੜੀਆਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਵੀ ਹੋ ਗਈਆਂ ਹਜ਼ੂਰ ਗੌਸ ਪਾਕ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਵੀ ਹੋ ਗਈਆਂ ਗੱਲਾਂ ਦੀ ਲੋੜ ਤਾਂ ਹੋਰ ਵੀ ਢੇਰ ਸਾਰੀਆਂ ਹੈ ਮਗਰ ਇਹਨਾਂ ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ ਉੱਤੇ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਕਲਾਮ ਨੂੰ ਖਤਮ ਕਰ ਦੇਣਾ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਦੇ ਅੰਦਰ ਦੁਆ ਹੈ ਕੋਈ ਗੱਲ ਸਮਝ ਵੀ ਆਈ ਹੈ ਕਿ ਕੋਈ ਨਾ ਹੈ ਨਾ ਆਈ ਹੈ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਆਈ ਜੇ ਨਹੀਂ ਆਈ ਤਾਂ ਫਿਰ ਦੁਬਾਰਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਰਿਹਾ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਬੰਦਿਆਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਨੂੰ ਰੋਕ ਪੈ ਜਾਂਦੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਦੀ ਬਾਰ ਗਈ ਦੁਆ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਸਾਥੀਆਂ ਦੀ ਮਿਹਨਤ ਨੂੰ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਜ਼ਰੂਰ ਕੀਤੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰੀਆਂ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਦੀ ਬਾਰ ਗਈ ਦੁਆ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਸਾਥੀਆਂ ਦੀ ਇਸ ਮਿਹਨਤ ਨੂੰ ਕਬੂਲ ਮਨਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਵੇ ਯਾਰ ਜ਼ਿੰਦਾ ਸੁਹਬਤ ਬਾਕੀ آخر دعوایا ان الحمد للہ رب العالمین ٹھیک ہے